الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Brothers and sisters, today we are, as you all know, that Maulana is here. Everybody insisted that we should have a program today. So we're doing this program, and this program will be a lecture and questions and answers. And it is always a beauty of when we love Muhammad Ali Muhammad that we already have Maulana from Washington, D.C. He is visiting us from Imam Mehdi Center in New York. From Washington, D.C. He's coming in New York. I think speaking it today and tomorrow at Long Island, Hicksville. So he will be just introducing himself for a few minutes, and then we will, 5 minutes or 7 minutes, told him to introduction of himself, introduction of the center, and the work, what they are doing. His name is Sheikh Ahmed Al-Hayri. And after that, Hujjatul Islam Maulana Ali Murtaza Zaidi sir will be speaking, and then after his speech, we will have questions and answers. And as Maulana told you, we want a different kind of questions, not the same typical repetition of, you know, go marry around gun or something, you know, so it should be different questions. And I, as I told yesterday, he was very, you know, like expertise is in political science and expert in political and Shia, you know, religious political activism. So a question should be based on these kind of, you know, parameters, that what activities political we should do here. As he mentioned in his speech yesterday, that talk to in the centers is okay, but the real job is to talk to our fellow workers, fellow Americans, or fellow Christians, or Jewish, whatever. And as we have been here, and there is time to time, in Long Island there is an organization of churches and Muslim mosque and synagogues, and they hold functions like once or twice a year, and they introduce each other, and that's a program which should actively participate in there. But sometimes what happens when we go there, there's only very few people to show our faces, and other people are a lot in number. So really, you know, it becomes very difficult to, you know, to show them our numbers, you know. And especially in this country, the numbers count. If we show in numbers, it makes a very huge and big difference, you know. Without any delay, I will call Maulana Sheikh Al-Hayri to please come up and introduce the center yourself. And we are very pleased and honored that you came here, and it just happened to be a phone call. He made a phone call in the morning that I'm coming to New York. I said, oh, alhamdulillah, why don't you come in New York and visit us, you know? So this is also a blessing of Ahlul Bayt that we meet each other through this work of Ahlul Bayt and Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat Muhammad Ali Muhammad. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. With the permission from Maulana Sayyid Naqawi and Maulana Sayyid Zaidi. And as our respected brother Sayyid Istifa Ali Naqawi, he mentioned that I just heard of his name today or yesterday, that he is one of the people in charge of this holy Shah-e Najaf Husseiniyah and Imam Bargah. And as he mentioned, you know, I'm from Maryland, and I'm on visit here for a week. But one of my habits is to visit Imam Bargah.
That's why, alhamdulillah, I so far, you know, covered. This is a new one to me. And I was very happy to come here and meet with mu'mineen. And to, this is one of the ni'mats from Allah subhanahu wa ta'ala to have this type of Imam Bargah and Husseini. We have for some, because see, when you have, you don't know the value of things when you see in other places, which is when they don't have this type of Imam. MashaAllah, the location is very good location. I saw it in the corner. And very beautiful place. Alhamdulillah, this is a big ni'mah. We have to thank Allah subhanahu wa ta'ala every day, hundreds of thousands of times. That's the people who in charge and did work, good work here, alhamdulillah, Rabbil Alameen, in this area. And may Allah subhanahu wa ta'ala bless them and reward them and give them more tawfiqat in their life, inshallah. With this, this is working, right? This clock is working? Okay, I see, because I see it's not moving. Okay, good. Otherwise, we will stay. Exactly. Yes, good. Now it's okay. I see. Brothers, I will share one thing with you. Actually, this is for ta'aleem for myself, because Ahlul Bayt alayhi salatu wasalam, Imam Ali alayhi salam, وَمُعَلِّمُ نَفْسِهِ وَمُؤَدِّبُهَا أَحَقُّ بِالتَّبْجِيلِ مِنْ مُعَلِّمِ النَّاسِ وَمُؤَدِّبِهِمْ. A person who do ta'aleem and who advise and fix and make himself correct and work on himself is more respected from people than a person who teach others while he need to teach himself. So first, we have to do ta'aleem and we practice ourselves. But sometimes you don't have to do everything, you cannot. And when the speaker, sometimes he delivers something, the listener, they do it more than him. It's not necessary the person who delivered the speech. Sometimes people who are listening, they have knowledge in certain things more than the speaker. So I would like to share only this small part of dua from Mawlana Zainul Abideen alayhi salam. Since we are going to have the wiladat of Imam in the next month, he said about the children, about his awlad, durriya awlad, وَزَيِّن بِهِمْ مَجَالِسِ. Zinat, in Arabic, zina, in Urdu, something, in Farsi, something, zinat. Decoration, to you have a building, you have a place, you have a car, you have a house, you do tazyin, zinat, to make it beautiful. The majlis now, muzayyin with sadat. This is the zina of our majlis. The more zina we have, we cannot see the hulur and the soul of Ahlul Bayt, alayhim as-salatu was-salam. They are watching, they are here sometime, somewhere, we don't see. So about the children of Imam, he is wishing and he is saying the dua to Allah subhanahu wa ta'ala. Oh Allah, make my majalis, in Arabic this is majlis, where people they sit. Make my majlis beautiful by to make my children with the great adab, great manners, great ma'rifah. They have ma'rifah. They know how to talk, how to walk, how to, all the adab and all the manners of their life living. So this is how important that we have to say this dua and to work for it, to make it possible, that when we come to the majalis, as I see, mashallah, some of you, they bring their children to Imam Bargah. Don't wait, brothers and sisters, until they become 16, 17, 18. This is the most important things. As far as I know, my experience in this country,
The job will come, house will come, study will come, degree will come, the citizenship will come, everything in this country. After years, you will get the citizenship, you will get the house, you'll get everything. But if you, when you come here, especially when you have children, and spend 10, 15, 20, 30 years, you come up with the good that your majalis will be beautiful with your children, this is the big victory you make, you are going to make. When you come to this country and when you leave this country or you stay in this country, you have your children, you have your family. How we can earn them? By bringing them to the majalis. Urge them, encourage them, put some time for them. This is the wajib, one of the wajibat upon the shoulder of the parents is three things, three wajib. First, when you are a single, أول الواجبات أن تختار له أما صالحة. You have to choose a good mother for your children in the future. This is the wajib. The spouse, the wife, you have to see is similar, or at least we learn from the life of Mawla Ali and Fatima Zahra alayha salatu wasalam. When the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, he visited after the second day or the first day of the wedding for his daughter and his Imam Ali as-salam, he asked them same question. He said, Ya Ali, كيف وجدت ابنتي فاطمة? How did you find my daughter فاطمة? قال يا رسول الله وجدتها نعم العون على طاعة الله. I found her a best help to worship and to obey Allah. And he asked her same thing, يا بني يا فاطمة كيف وجدت عليا? How did you find your husband? قالت يا أبا وجدته نعم العون على طاعة الله. Found him a best help to obey Allah and to worship Allah. So this is the philosophy, this is the reason, this is the goal for the wedding, to have, to help the spouse, the wife will help the husband. Like the ladies in Karbala. You see, Muslim ibn Awsajah and others, they didn't want to go and meet with Imam Hussein alayhi salam, but the wife, she said, how come Ibn Rasulullah, the son of the Prophet, he called you, you don't go to him, go and meet him. She pushed him. So we have to have this help at home. Husband help the wife help the husband. Children help the parents, urge them, encourage them. So we go back to the hadith, to the dua we just mentioned in the beginning. That's Allahumma wazayyin bihim majalisi. Oh Allah. Imam Zain al-Abidin, he is requesting from Allah. This is ta'aleem for us. Sallu ala Muhammad wa ala Muhammad. That's to make our majalis, whether at home, at school, at work, everywhere. When we see the children, they walk. They know the adab of walking, the adab of salam, adab of eating, the manners. All manners we have in Islam. When they are going to learn it here in Imam Barga, and we have to teach them while they are very young, 2 years, 3 years, 4 years, 5 years, bring them here and let them volunteer. This years, in this age, that will stay. I tell you one story and then I will finish. I was in a visit to Minneapolis, Minnesota. I saw one brother. He said, Sheikh, let me tell you this. I still remember my childhood in Iraq. He was from Kut or Diwani Island. He said, I still remember when I was 6-7 years of age, my father, my grandfather, they used to request me and bring tea for the Husayniyah, for the Mudif. He said, still I remember that childhood. And he said, Sheikh, no matter what the children, the teenage, when they grow up, if they go left and right, the majalis of Imam Hussein, the service, their attendance in the majalis in their childhood, that's when they even they go left and right during the teenage, murahaqa they call in Arabic, the majalis of Imam Hussein, the Quran, the stories of Ahlul Bayt,
the blessing of the ta'alim of Ahlul Bayt, no matter how far they go when they become young, that majalis, that's the effect of majalis in their childhood, will bring them back. So we have to work more, brothers and sisters, while we have this, mashallah, Husayniya, blessed Husayniya, to bring here our children and to talk to people. You're not, it's not enough for you to come here. You have to help brothers and sisters who run this Husayniya. You need to call people. You need to call people, come here. Why you don't come? This week did not come. You will earn their thawab. Right? So we have to bring more people here, be active. And this is one of the blessings of Allah subhanahu wa ta'ala, this Husayniya, this Shah Najaf Husayn Imam Bardah. When you serve here, this is the crown on your head when you serve Ahlul Bayt, the maqam of Imam Husayn. In the heaven, we don't value it. We don't know what's the maqam of Ahlul Bayt, the status of Ahlul Bayt. Only we will recognize in the heaven, inshallah, when we go and see the faces of Ahlul Bayt, alayhi wa salatu wa salam. Muhammad wa ali Muhammad salawat. It was a very beautiful speech, Malala, and everybody enjoyed it. And I will urge women in here, especially young children, if they go to see in Iraq, Karbala, Najaf, you will see the people are serving, putting the shoes in Iraq, and they are, you know, very well learned people, and they go to college. I met them, they were PhDs, but they serve, and in the spare time they come and they put the shoes in Iraq just to get some swab from Ahlul Bayt, you know. So this is a spirit we should have it here too. And we should, inshallah, as Sheikh said, we should try to, you know, practice this in our daily life, you know. With this, I will call upon Mawlana Hujjat Islam Ali Murtada Sahib to please come and... أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما بقية الله في الأرضين قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ایک بار پھر درود بھیجے گا محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد سب سے پہلے خدا نے متعال کا انتہائی شکر بجا لاتے ہیں اس نے ہمیں توفیق دی کہ ہم اپنے دین کے بارے میں سوچیں سمجھیں دین پر عمل کرنے کی کوشش کریں اور اس نے توفیق دی کہ ہم اپنی زندگی کے لیے اپنے اہداف کو طے کر سکیں ایک روایت میں اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ خدا جب کسی بندے پر احسان کرتا ہے تو اس کو دین کے اندر سوچنے سمجھنے کی توفیق دے دیتا ہے تو انشاءاللہ خدا تعالیٰ نے ہمارے اور آپ کے اوپر احسان کیا ہے کہ اس نے ہمیں جمع ہو کر دین کے بارے میں سوچنے سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائی ہے مولانا صاحب تشریف فرمائیں بلکہ دو مولانا صاحب تشریف فرمائیں ایک سادات میں سے غیر سادات میں سے دونوں کی صحت و سلامتی کے لیے اور آپ اپنی صحت و سلامتی کے لیے مزید تعلیم کے لیے درود بھیجے محمد و آل محمد میں کوشش کروں گا کہ لیکچر نہ ہو یعنی کم ہو بہت کم ہو اور زیادہ تر آپ کے کوشچن آنسرز ہوں تاکہ جو آپ کے ذہن کے اندر کچھ باتیں ہوں جو آپ چاہتے ہیں کہ ان کو ڈسکس کیا جائے اس کے اوپر زیادہ کام کیا جائے اور ہم لوگ تو کہتے ہیں ہم تو بولتے ہی رہیں گے ہمارا تو کام یہ ہے کہ ہم لیکچرز دیتے رہیں گے یہاں جائیں گے وہاں جائیں گے لیکن آپ کے ذہن میں جو سوالات ہیں وہ میرے خیال میں ہمارے بولنے سے زیادہ اہم ہو جائیں گے کیونکہ ان کا تعلق آپ کی زندگی سے ہوگا اس سے پہلے کہ میں آپ کو دعوت دوں کہ آپ شروع کریں
दो तीन पॉइंट्स आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहूँगा और वो एक बुनियादी बात बनेगी हमारे इंशाल्लाह सेशंस के लिए। और वो ये है कि इंसान कोई काम क्यों अंजाम देता है। इंसान कुछ काम ऐसे अंजाम देता है जो अनइंटेंशनल होते हैं। जैसे फर्ज फरमाइए मैं हाथ यहाँ पे फेर रहा था, यहाँ पे एक पिन आई और जैसे ही मेरा हाथ पिन के ऊपर लगा मेरा हाथ यूँ पीछे चला जाएगा। इसकी मैंने इंटेंशन नहीं की है, इस पर मेरा इरादा नहीं है, इस पर कोई ना सवाब होगा ना इसके ऊपर कोई सज़ा होगी, इस पर मुझे सवाब और सज़ा नहीं मिलने वाली। मसलन मैं सो रहा था और सोते सोते नाऊज़ बिल्लाह ताला मेरा पाँव किसी गलत समत चला गया, इस पर मुझे सज़ा नहीं होगी क्योंकि गैर इरादी है, मैं सोते हुए इरादा थोड़ी कर रहा हूँ। अच्छा, बाकी जो कुछ इंसान कर रहा होता है इरादे से, उन तमाम के पीछे कोई ना कोई सबब होता है, कोई ना कोई वजह होती है। मिसाल के तौर पर ऐसे ही ले लेते हैं, मसलन मैं बैठा हूँ और मैंने पाँव को क्रॉस किया हुआ है, मैं थोड़ी देर में पाँव को यूँ सीधा कर लूँगा। अब अगर आप मुझसे पूछें भाई आपने पाँव को क्रॉस क्यों किया था, फिर बाद में पाँव को सीधा क्यों किया। मसलन आप तशरीफ़ फरमाएं, बस करें आप दो जानों बैठे हुए, थोड़ी देर में आप चार जानों बैठ जाएंगे, फिर चार जानों से हो गया आप थोड़ा सा टेक लगा के बैठ जाएंगे। मैं आपसे पूछूं भाई आपने ये काम क्यों किया, आप कहेंगे भाई मुझे नहीं पता मैंने क्यों किया। क्या आपको नहीं पता तो क्या वजह नहीं होती इसकी? नहीं, वजह होती है, इसकी वजह होती है। आपकी बॉडी एक साइड पर बैठे बैठे थक जाती है तो आपकी बॉडी दूसरी साइड पर चली जाती है, तो क्या आप इंटेंशनली पहले कसद कुर्बत करते हैं फिर पोजीशन चेंज करते हैं? नहीं, बगैर सोचे समझे ऑटो के ऊपर चलता है, वो खुद से आप कर लेते हैं। आपकी ज़िंदगी में ये तो कोई बड़ा मसला नहीं है कि आपने ये पोजीशन चेंज कर ली, आप इस पोजीशन पे आ गए, ये कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। मसला कहाँ पर है? ऐसे डिसीशंस जिससे आपकी ज़िंदगी चेंज होने वाली है, और वो जो आपकी ज़िंदगी में आते हैं मेरा अपना ख्याल है 10 से भी कम होते हैं। आप अपनी ज़िंदगी में कुछ बड़े फैसले करते हैं, मेरा अपना ख्याल है वो 10 भी नहीं होते। उन फैसलों पे आपकी और मेरी सारी ज़िंदगी बन जाती है। हमें और आपको जो कोशिश करनी होती है वो ये कि वो जो हमारे बड़े फैसले हैं वो गलत ना हो जाएं कहीं। आपने देखा है यहाँ पर जो हाईवेज हुई हैं, जैसे आप किसी हाईवे के ऊपर जा रहे हो और आपने एक एग्जिट मिस कर दिया तो अब क्या होने वाला है? अब आपको बड़ा लंबा चक्कर लगाकर दूसरा एग्जिट पकड़ना पड़ेगा, फिर उस दूसरे एग्जिट से आपने फिर दोबारा कहीं यू टर्न लेना है, फिर यू टर्न लेके फिर आप उस एग्जिट पे आएंगे जिस पे आपको बहुत पहले आ जाना चाहिए था। ये तो हाईवे की खूबी है कि गलती से एग्जिट मिस करने वाले को भी एक रास्ता दे देती है, लाइफ नहीं देती। लाइफ का अगर आपने गलत एग्जिट पकड़ लिया तो ये नहीं पता होता कि इसका यू टर्न आएगा भी या नहीं आएगा। तो एक और मुसीबत है, यू टर्न आ भी जाए तो वो जो 10 साल चले गए यू टर्न पकड़ने में उसका क्या होगा? रिकवर नहीं होते फिर, वो गए तो गए। और बास तो ऐसे डिसीजन हैं जिनके अंदर कोई यू टर्न नहीं है। अगर मैंने एक जिंदगी का गलत फैसला कर लिया शायद कोई यू टर्न नहीं मिलेगा मुझे। तो मुझे और आपको जिंदगी में क्या करना होता है? मुसलसल ये सोचना होता है हम फैसले करते कैसे हैं। ये जो फैसले करने का प्रोसीजर है इसके ऊपर PhDs होती हैं, पोस्ट PhDs होती हैं, चूंकि इनको तो मार्केटिंग से काम होता है, इनको तो पैसे निकलवाने होते हैं, तो ये देखते हैं कि भाई ये जो आप अपनी जेब से निकाल के पैसा इनको दे रहे होते हैं ये फैसले क्यों करते हैं आप? तो इसमें ये आपकी लस्ट को कहीं प्रोवोक करेंगे, कहीं आपके शौक को प्रोवोक करेंगे, पता नहीं क्या कुछ करेंगे। मैं तो अभी ज़ाहिर उससे कोई सरोकार नहीं, मुझे तो सरोकार दीन से है कि आप अपनी ज़िंदगी में दीन के लिए जो फैसले करेंगे ये कैसे करेंगे आप। मिसाल के तौर पर आज रात आपने सोना है, कितने बजे सुबह उठना है, इस फैसले की बुनियाद क्या है? भाई एक मसला ये कि अगर आपने फजर की नमाज पढ़नी है तो आपको एक सर्टेन टाइम पे उठना पड़ेगा, और आपने फजर की नमाज नहीं पढ़नी है तो आपको किसी और टाइम पे उठना पड़ेगा। ये जो आपने उठना है या नहीं उठना है इसकी बुनियाद भी कोई बेस होगी, वो क्या है? मैं थोड़ा सा और तेजी से बढ़ता हूं। इसकी जो बुनियाद होती है वो आपका लाइफ के बारे में परसेप्शन क्या है, आप लाइफ को देखते कैसे हैं, और उसकी भी और बारीकी चले जाए तो लाइफ में सक्सेस आप किसे कहते हैं, अचीवमेंट आप किसे कहते हैं, इसकी बेस पर सब कुछ होगा। अगर आपका लाइफ का परसेप्शन सही है आपके फैसले सही होंगे,
और अगर आपका लाइफ में अचीवमेंट और सक्सेस का परसेप्शन गलत हो गया है तो मामला खराब हो गया। देखिए, फर्ज कर लीजिए दो बोतलें यहां पे रखी हैं और इन दोनों में जाहिरी तौर पर पानी है, इन दोनों में पानी है। अब मेरे सामने जो परसेप्शन है वो ये कि इन दोनों में पानी है और मैं प्यास के मौके पर किसी भी बोतल को ले सकता हूं। अच्छा, अगर किसी को ये पता हो कि नहीं इसमें से एक में पानी है और एक में एसिड है तो 50% चांस ये है कि मैं गलत फैसला करने वाला हूं और ऐसा गलत फैसला होगा जो मुझे तबाह कर देगा। अच्छा, ये गलत फैसले की बुनियाद क्या है? मुझे रियलिटीज का इल्म नहीं है, मुझे रियलिटीज की खबर नहीं। रियलिटी ये थी कि इसमें एक में पानी है और एक में एसिड है, और अगर दोनों में पानी है तो मेरा फैसला 100% सही होगा, और अगर एक में पानी और एक में एसिड है तो 50% चांस ये है कि मेरा फैसला गलत होने वाला है। सही है? इसका मतलब क्या है? रियलिटी के परसेप्शन में मामूली सी गलती फैसले के सही होने के परसेंटेज को बहुत नीचे ले आती है। अगर रियलिटी के परसेप्शन में आपकी कोई गलती आ गई है तो आपके फैसले का सही होने का जो परसेंटेज है वो बहुत नीचे चला जाएगा। अब हमारे पास जो रियलिटी है वो हम रिफ्लेक्ट करते हैं दीन के बिलीव्स में, अकायद में, भाई खुदा है, कयामत है, नबी है, वो खुदा आदिल है और उस खुदा ने किताब भेजी है और खुदा ने इमाम भेजे हैं। ये सारी जो रियलिटीज हैं हमारे बिलीव्स के अंदर आ रही होती हैं। अगर इन बिलीव्स को देखते हुए मैंने फैसले किए तो 100% सही होंगे, लेकिन अगर मैं इसको इग्नोर कर गया फिर तो फिर उसी परसेंटेज पर मेरे फैसले गलत होना शुरू हो जाएंगे। और नियत के अच्छे होने से कुछ नहीं होगा। अगर मैंने ये समझ लिया कि दोनों में पानी है और मैंने बिल्कुल अच्छी नियत से समझा है और लेकिन एक में पानी था और एक में एसिड था, तो क्या मेरी अच्छी नियत एसिड को पानी कर लेगी? नहीं, अच्छी इंटेंशन काफी नहीं है, रियलिटी तक पहुंचना जरूरी है। ये मुश्किल है सारी हमारी कि आप और मैं रियलिटी तक पहुंचे या रियलिटी तक नहीं पहुंचे। नंबर एक, वर्ड्स में पहुंचे या प्रैक्टिस में पहुंचे, क्योंकि एक दफा हमारा वर्ड्स में पहुंचते हैं, एक दफा मैं और आप प्रैक्टिस में पहुंचते हैं। मैं आपको खत्म दर्ज करता हूं और मैं अपनी इस बात को खत्म करता हूं ताकि आप शुरू कर सकें। दुरूद भेजिएगा मोहम्मद वाले मोहम्मद। मुझे याद है एक दफा हम ईरान में थे तो कोई उस जमाने में ईरान में ये रस्म थी, अभी भी शायद होगी, कि जब वो बारात लेके जा रहे होते थे तो खूब हॉर्न बजाते थे, गाड़ियों के हॉर्न। यहाँ पे भी यही है, उन्होंने भी शायद यहाँ से सीखा होगा, कोई भरोसा नहीं उनका भी। तो वो जनाब अली, हम उनके साथ, हमारे दोस्त थे उस जमाने में, मैं फिलोसफी पे काफ़ी काम कर रहा था, तो मुझसे कहने लगे, मैंने जब वो गया ये काफिला भाव भाव करता हुआ, तो वो कहने लगे मुझसे कि भाई आप ये जो इतना फलसफा फलसफा करते रहते हैं, ये जो ये भाव भाव करता हुआ जा रहा है इसका फलसफे से क्या ताल्लुक है? मैं कहा बिल्कुल ताल्लुक है। क्यों? अगर इसने जिंदगी में अचीवमेंट इसको समझा है तो ये खुशी का ऐलान करे, वो अपनी दानिश में अचीवमेंट कर गया ना। लेकिन अगर जिंदगी में अचीवमेंट ये नहीं है, इससे बढ़कर कोई इशू है, तो इस पे इतना ज्यादा खुशी का ऐलान करने की क्या जरूरत है? दूसरी बात यह कि ये जो तुम चिल्लाकर समझ रहे हो कि ये मेरी खुशी का ऐलान है, जिसमें चार आदमी डिस्टर्ब भी हो रहे हैं, तो ये तुम समझ रहे हो कि ये खुशी का ऐलान है, दूसरों के लिए तो गम की एक खबर आ रही है। परसेप्शन बना। आप अपनी लाइफ के बारे में दो तीन बातों पर बहुत काम कर लें, ठीक है? नंबर एक, अच्छी तरह सोच लें खुदा है या नहीं है। सिर्फ कहने की बात नहीं करें, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह कहने का नहीं है, दिल से पूछें भाई आपने, मैं मुझे याद है मैं जब मतलब फिजिक्स पढ़ना शुरू हुआ तो उन्होंने कहा भाई ग्रेविटी होती है, हमने रट लिया हाँ होती है, उसकी वैल्यू 9.8 होती है, चलो जी रट लिया 9.8 होती है, हमें कोई सरोकार नहीं ग्रेविटी है या नहीं है, 9.8 का कोई 9.9 कर ले, हमें क्या सरोकार। दीन ऐसे नहीं है। अगर आप कह रहे हो खुदा है तो पहले यकीन कर लो कि है भी या नहीं है, देखो है या नहीं है। दूसरी बात, यह आपने कहा भाई इस दुनिया में ये दुनिया खत्म हो जाएगी, एक और दुनिया बसने वाली है, यकीन है इसका? 100% यकीन है इसका या सिर्फ बोल रहे हैं हम लोग?
अगर किसी को वाकया ना आखरत का यकीन है तो पागल है कि गुनाह करता है। मैं मैट्रिक में था, एक जगह ट्यूशन पढ़ने जाता था, मेरी इंग्लिश और मैथमेटिक्स ख़राब थी। मेरे वालदैन ने कहा भाई इस तरह तो ये बच्चा फेल हो जाएगा, तो उन्होंने हमें ट्यूशन पढ़ने भेजा कि एक टीचर हमें ट्यूशन पढ़ाएंगे। वो ट्यूशन भी पढ़ाते थे और भी बहुत कुछ पढ़ा दिया करते थे, सेकुलर थे, हम लोग जिसको दहरिया कहते हैं वो दहरिए थे। और वो उठा के बाद अवकात ऐसे क्वेश्चन रखते थे, हम लोग परेशान हो जाते थे कि यार इसका क्या जवाब दें। एक दिन उन्होंने पकड़ के ये क्वेश्चन डाल दिया, क्या नहीं ये बताओ अगर तुम्हें मैं इस्लामाबाद भेजूं, बाय रोड जाना पसंद करोगे या बाय एयर जाना पसंद करोगे? कराची से इस्लामाबाद 1500 किलोमीटर का रास्ता है, बाय रोड जाते थे उस जमाने में तो 36 घंटे लगते थे, मिट्टी गर्मी ये सब उठानी पड़ती थी। तो कहने बाय रोड जाओगे या बाय एयर जाओगे? ठीक है बाय एयर जाएंगे, जब दोनों का ऑप्शन मौजूद है कोई बेवकूफ आदमी 36 घंटे लगाएगा? 2 घंटे में जहाज में बैठेगा, किंग बन के जाएगा, वहां पर उतर जाएगा, वो 36 घंटे की क्या जरूरत है? तो हमने कहा बाय रोड जाएंगे, बाय एयर जाएंगे। कहने अच्छा फिर अब ऐसा करते हैं, क्वेश्चन चेंज करते हैं, सुनिएगा देखिएगा मजेदार चीज। कहने के जो बाय एयर जाएगा 2 घंटे में इस्लामाबाद पहुंच जाएगा, बिजनेस क्लास में जाएगा, फर्स्ट क्लास बिजनेस क्लास में जाएगा, 2 घंटे में वहां उतरेगा, 2 घंटे तक 2 साल तक राजा बाजार के फुटपाथ पे बैठना होगा। पिंडी का एक बहुत पुराना बाजार है राजा बाजार, उसके फुटपाथ पर 2 साल तक बैठना पड़ेगा, किसको? जो बायर जाएगा। और अगर बाय रोड जाओगे तो 2 साल तक तुम्हें मैरियट में ठहराएंगे, अगर बायर गए तो 2 साल तक राजा बाजार के फुटपाथ पे बैठना है, और अगर बाय रोड गए तो 2 साल तक मैरियट में ठहरना होगा। सही है, अब बाय रोड जाओगे या बायर जाओगे? जाहिर है इक्वेशन चेंज हो गई है, अब को बेवकूफ है कि बायर जाएगा? बायर की लग्जरी 2 घंटे में खत्म हो जाएगी, 2 साल मुसीबत कौन उठाएगा बेवकूफ? तो 36 घंटे मुसीबत झेल लो, कम से कम 2 साल तो अच्छा गुजरेगा। कहने लगे अगर तुम मुसलमानों को कयामत पे यकीन है तो तुम गुनाह क्यों करते हो? फिर तुम लोगों को अगर वाकया कयामत पे यकीन है, यानी तुमको कयामत पे यकीन कहां है, कहने लगे तुम फिर गुनाह क्यों करते हो, तुम पागल हो? अभी तुम इस इक्वेशन के अंदर कह रहे हो कि मैं किसी सूरत में बायर नहीं जाऊंगा अगर मुझे 2 साल राजा बाजार में ठहरना है। तुम कह रहे हो कि खुदा 1000 साल जहन्नम में डालेगा, तो तुम गुनाह क्यों करते हो? इसका मतलब है तुम लोगों को कयामत पे यकीन नहीं है। मैंने उनकी बात से समझा कि ये सही कह रहे हैं, अलबत्ता वो इस बात से साबित करना चाह रहे थे कि कयामत है ही नहीं, लेकिन जो असली बात है कि कयामत तो है, हमें यकीन नहीं आ रहा है। तो मैं आपसे दूसरी बात ये कहूंगा, आप परसेप्शन बनाइए, एक बात सही परसेप्शन, देखिए इसका एग्जिट डोर यहां पर है, यहां पर नहीं है। अगर आप समझ रहे हैं यहां पे एग्जिट डोर है ना, आपकी सारी एक्टिविटी खराब हो जाएगी, आपकी सारी सेटिंग खराब हो जाएगी। एग्जिट डोर यहां पर, प्लानिंग सही कर, परसेप्शन सही बनाए, यूनिवर्स का परसेप्शन आपको सही होना चाहिए, वरना आपकी सारी एक्टिविटी खराब हो जाएगी, सारी आपकी सेटिंग खराब हो जाएगी, एक बात। दूसरी बात ये कि वर्ड्स में रियलिटी तक पहुंचना, वो शुगर शुगर कहने से मुंह मीठा नहीं होता, शुगर खानी पड़ती है। आप कहें मैं वर्ड्स में रियलिटी तक पहुंच गया हूं, ये काफी नहीं है। अब ये बताइए यकीन हुआ आपको या नहीं हुआ? तीसरी बात, इस यकीन को प्रैक्टिस में अगर कोई नहीं ला रहा, इसका मतलब है इसे यकीन ही नहीं है, इसका मतलब है इसे यकीन ही नहीं है। अगर यकीन होता तो प्रैक्टिस में ले आता, लिहाजा कुरान करीम ने पूरे कुरान करीम में जहां कहीं कहा आमनु, अगला लफ्ज यकीनन कहा व अमलु सालिहात, वो लोग जो ईमान लाए और अमल सालेह किया। इसका मतलब है कुरान करीम की लुगत में ईमान यकीन कामिल अमल सालेह से अलहदा कभी नहीं होता। तो ऐजान मोहतरम ये 3 बातें देखिएगा, नंबर 1 आपका परसेप्शन ऑफ लाइफ सही हो, एग्जिट डोर अगर वहां है तो आप यहां नहीं समझिएगा, जो जहां है वहीं पर रखिएगा। दूसरी बात ये कि वर्ड्स में सही कहना काफी नहीं है, इसको प्रैक्टिस तक लेकर आ जाइए। और तीसरी बात ये कि अगर आप यकीन कामिल रखेंगे तो प्रैक्टिस खुद ब खुद आएगी, अगर प्रैक्टिस नहीं आ रही है इसका मतलब है आपको यकीन नहीं हुआ है।
मैं आखिरी एक मिसाल अर्ज करता हूँ, आपकी सहमत तमाम और आप फिर बोलना शुरू फरमाइएगा। वो ये कि फ़र्ज़ कर लीजिए, फ़र्ज़ क्या कर लें, आपने बचपन से सुना है, हमने बचपन से जो रिवायतें सुनी हैं उनमें से ये रिवायत सब ने बचपन से सुनी है तकरीबन, मुझे नहीं पता यहाँ कोई गड़बड़ ना हो गई हो बचपन में बच्चों के साथ, लेकिन ये कि वहाँ तो सब ने सुनी है। बस अगर मैं आपसे कहूँ कि भाई माँ के बारे में एक रिवायत सुनाए तो आप क्या सुनाएंगे? जन्नत माँ के कदमों के नीचे है। अच्छा अगर मैं आपसे कहूँ कि भाई निस्फ ईमान के बारे में एक रिवायत सुनाए तो आप क्या कहेंगे? सही, सफाई निस्फ ईमान है। तो मैं आपसे एक बात पूछना चाहूंगा, शाह नजफ के अंदर भी सफाई निस्फ ईमान है? आपके अपने घर में भी है? सही है, फिर सिर्फ एक बात पूछिएगा, ये निस्फ ईमान इनके पास ज्यादा है या हमारे पास ज्यादा? किसके पास ज्यादा? इसका मतलब क्या है? हमें निस्फ ईमान होने, सफाई के निस्फ ईमान होने का यकीन नहीं आया। अगर यकीन आता तो मामला कुछ और होता। एक दफा मैं एक स्काउट्स के ट्रेनिंग कैंप में गया, वो जो स्काउट्स का ट्रेनिंग कैंप था वो 20 डेज का था, और वो लोग जो इंस्ट्रक्टर थे वो तो पता नहीं शायद सोते ही नहीं थे। उन्होंने हमसे कहा कि भाई देखिए आप लोग जो रात को सोएंगे ना, तो वो बंक बेड होते थे, आप जूते यहाँ रख के सोएंगे और मोजे हर रात धोकर अपने बंक बेड की रॉड पे लटका के सोएंगे, और सब लोग पहले दिन से अपने फॉर्म के गद्दे अच्छी तरह बाहर झाड़ के आ जाओ, और जितने भी बेड के वो लगे हुए आपके लकड़ी के फट्टे लगे हुए इन सब को अच्छी तरह साफ करके आ जाओ, और जहां कहीं भी कोने खुदरे में मिट्टी है अच्छी तरह सफाई कर लो। क्यों? कहने के हम रात को आएंगे 2 बजे, अगर जूते उस निशान पे नहीं हुए, मोजे रॉड पे लटके हुए नहीं हुए, आपके बंग बेड के फोम पे हाथ मारा और धूल निकली, तो सारे 50 बच्चों को रात को बाहर खड़ के मार्च पास करा देंगे आपको। सब बच्चे एक दूसरे के जूते देख के सोते थे कि भाई ऐसा ना हो किसी एक बेवकूफ ने जूता ना रखा हो, मुसीबत आ जाएगी। 2 बजे, और मुझे याद है 31 दिसंबर के करीब टाइम था, उस जबरदस्त सर्दी के अंदर वो 2 बजे रात को आते थे, 2:30 बजे कभी आ जाते थे, और वो जनाब उन्होंने विसल बजाई, सबको बाहर ले गए 2:30 बजे रात में, -8 -6 के अंदर सबको दौड़ा दिया। हम खुदा के हुक्म की इतनी पाबंदी क्यों नहीं करते? उसके नबी ने हमसे कहा सफाई निस्फ ईमान है, हमें समझ में क्यों नहीं आ रहा? यकीन नहीं आ रहा, ये यकीन की कमी है। इस यकीन को कैसे एनहेंस करते हैं, ये यकीन कैसे बढ़ता है? देखिए 3 बातें हुई थी, अब मैंने कहा था मैं इस पर खत्म करूंगा, फिर अब मैं इसको यहीं पर रोक लेता हूं, वरना ये चलता ही रहेगा। फिर वो अरबी में कहते हैं अल कलाम यजुरुल कलाम, कलाम कलाम को घसीटता रहता है, बात बात को घसीटती रहती है। तो ये इलास्टिक और ज्यादा ना घसीटू मैं इसको यहीं पर छोड़ देता हूँ और फिर आपकी तरफ लेके जाते हैं, फिर आप शुरू कीजिएगा, दुरूद भेजिएगा मोहम्मद वाले। आगे बढ़ाए। अच्छा अच्छा, यकीन कैसे हासिल होता है भाई? चलिए एक और बुजुर्ग भी हैं और ज़ाहिर है कि बात माननी चाहिए, और आप अब मैं इससे डर रहा होता हूँ कि कोई ये ना सोचे कि लो यार अच्छा भला बंद करा था फिर दोबारा शुरू कर। तो मैं खैर आपकी, अच्छा हम लोग कहते हैं हम आपकी इजाज़त से, और इजाज़त भी नहीं लेते, मुसीबत। लेकिन बाहर चल, मैं चंद जुमले इसके ऊपर अर्ज करता हूँ, यकीन कैसे बढ़ाते हैं? देखिए आपको अगर यकीन करना है कि इसके अंदर पानी है या नहीं है, सादा सा काम है, इसे खोलें, इसे पिए, आपको पता चल जाएगा पानी है या पानी नहीं है, मामला खत्म। सही है। अच्छा मेरे दीन ने मुझसे कहा कि भाई तुम ये काम करो खुदा ये करेगा, ट्राई करो, आजमाओ। मिसाल के तौर पर हम 1996 में मैं ईरान से पाकिस्तान आया, किसी तालिबे इल्म के इंतहाई बड़े दीनी तालिबे इल्म के बहुत बड़े फैसलों में से एक फैसला ये होता है कि वो अपने इल्म के मरकज को छोड़कर रियलिटी में कब वापस आएगा। नजफ को छोड़ना, कुम को छोड़ना जिंदगी के बहुत बड़े फैसलों में से एक होता है, कब छोड़े। मैंने 96 में छोड़ा, मैंने कहा मैं पाकिस्तान वापस आ रहा हूँ। हमारे एक बहुत अच्छे दोस्त थे जिन्होंने जिनसे मैंने गदीर के दिन सिगह उखवत मक्का में पढ़ा था, बहुत अच्छे दोस्त मेरे, उन्होंने मुझसे कहा, मैं उनके घर मिलने गया, उन्होंने मुझसे कहा कि तुम क्यों जा रहे हो? मैंने कहा देखो ब्रदर मुझे 12 साल हो गए दीन सीखते हुए, अब मैं चाहता हूँ दीन को आजमा के देखूँ इसका असर है या नहीं है।
कब तक सीखता रहूंगा? जब मैं दीन को खुद आजमा लूंगा फिर लोगों को बताऊंगा कि इसको मैंने टेस्ट कर लिया है, इसका असर है। कहने की कैसे करोगे ये तुम काम? तो बहुत सादा सी बात है भाई, ये बताओ कि ये जो हमारे पास तस्बीह है बीबी के नाम की, इसका बैकग्राउंड क्या है? बैकग्राउंड ये था कि बीबी अपने वालिद के पास तशरीफ लाई अल्लाह के रसूल के पास और कहा कि मुझे खादिमा की जरूरत है। फरमाया मैं तुमको एक तस्बीह दूंगा जो खादिमा से बढ़कर है। तो मैंने कहा भाई सादा सी एक बात है, तस्बीह आखरत में और स्पिरिचुअल वर्ल्ड में मुझे दे या ना दे, एक बात मुझे समझ में आती है, अगर मैं थक जाऊं तो मुझे खादिम खादिमा नहीं चाहिए, तस्बीह मेरा काम कर देगी। क्योंकि बीबी का पॉइंट यही था ना। मैंने कहा ये करेगी या नहीं करेगी? कहने लगे भाई अल्लाह जानता है करेगी नहीं करेगी। मैंने कहा मैं टेस्ट करूंगा। अब मैं क्या करूंगा? पहले तो मैं एक काम करूंगा, तस्बीह पढ़ते कैसे हैं? ऐसा ना हो मैं कि गलत टेस्ट करके बैठ जाऊं। मुझे तो टेस्ट करना था हाइड्रोक्लोरिक एसिड और मैं हाइड्रोसल्फोरिक एसिड लेके बैठा रहा, ये तो नहीं होना चाहिए। पहले तो ये पता चले भाई तस्बीह कहते किसे, तस्बीह पढ़ते कैसे, ये सब पता चल गया। अब मैं क्या करूंगा? जब मैं थक के चूर हो रहा हूं तो मैं तस्बीह पढ़ के देखूंगा कि मेरी थकावट दूर हुई या नहीं हुई। अगर दूर हो रही है चलो जी एक मामला एक्सपेरिमेंट हो गया है, इसका टेस्ट क्लियर हो गया है, ये थ्योरी अब साबित हो गई, ये रियलिटी में तब्दील हो गया। इस तरह मैंने दीन को आजमा आजमा कर दीन पे यकीन हासिल किया। इतना कहते थे खुदा पे यकीन रखो, खुदा पे यकीन रखो, मुसीबतों में पढ़ो तो खुदा पे तवक्कुल करो। क्या चलो ठीक है, अगली दफा मुसीबत में पढ़ेंगे तो खुदा पे तवक्कुल करके देखते हैं क्या होता है, देखते हैं। अलबत्ता फिर पहले जाके वही देखना पड़ेगा भाई हाइड्रोसल्फ्यूरिक एसिड होता कौन सा है। ऐसा ना हो कि मैं तवक्कुल के नाम पर सुस्ती दिखा के बैठ जाऊं। पहले तो ये समझ में आएगी भाई तवक्कुल कहते किसे हैं। तो भाई हम तालिबे इल्म थे, हमारा तो काम यही था, हम गए हमने तवक्कुल को देखा, तवक्कुल को अरबी में तवक्कुल, कुरान में तवक्कुल किसे कहते हैं, आयत करीमा ने तवक्कुल किसे कहा, सब समझ में आ गया। अहले बैत अथार सलामुल्लाह अलैहिम अजमईन की रोशनी में तवक्कुल इसे कहते हैं, उनकी जिंदगी में ये पॉइंट्स थे तवक्कुल के थे। उसके बाद हम अगली मुसीबत का इंतजार कर रहे थे कि मुसीबत आए तो तवक्कुल करेंगे। अब जब मुसीबत आई और तवक्कुल किया और ये समझ में आया जब तवक्कुल नहीं करते थे तो क्या होता था और तवक्कुल किया तो क्या हुआ, एक एक्सपेरिमेंट पूरा हो गया। बात समझ में आ गई कि हाँ भाई ये जो तवक्कुल है ये अपना काम कर रहा है, ये मैकेनिज्म चल रहा है। कैसे चल रहा है ये एक अलहदा मामला है, चल रहा है कम से कम। पेट्रोल से आग लग रही है, क्यों लग रही है, ये सब एटॉमिक लेवल के ऊपर जाके क्या हो रहा है ये मुझे नहीं पता। अभी ये पता चल गया इस पेट्रोल से आग लगती है, पेट्रोल के एटम में कौन सी चेंज आती है जो वो हीट प्रोड्यूस करता है, ये एक अलहदा कहानी है। तवक्कुल काम कर रहा है, कैसे करता है ये अलहदा कहानी है, इसका मैकेनिज्म क्या है ये एक अलहदा कहानी है, लेकिन कर रहा है काम। अच्छा अब मैंने क्या किया, मैंने मुझे एक बात पता चली, मैंने कहा अच्छा ये तो बहुत ही बड़ा मामला है, ये तो आइंस्टाइन बन गए हम लोग। वो कैसे? आइंस्टाइन होता है जो फिजिक्स की रियलिटीज को डिस्कवर करता है, हमें फॉर्मूलाज में बताता है। हमारे दीन ने तो सारा काम पूरा किया हुआ है, उसने तो सारे फॉर्मूले हमें दिए हुए, हमें तो सिर्फ फॉर्मूले समझने हैं। तो मैंने कहा अच्छा ऐसा करते हैं, लाइफ के जो रूल्स हैं उनको दीन की रोशनी में समझने की कोशिश करते हैं। अब मिसाल के तौर पर दीन ने खुश होने का फॉर्मूला क्या दिया है, दीन ने कामयाब होने का फॉर्मूला क्या दिया है, दीन ने लोगों की मोहब्बतों को हासिल करने का फॉर्मूला क्या दिया है, जिंदगी के फॉर्मूले। दीन ने गलतियों के खत्म होने का फॉर्मूला क्या दिया है, फैसलों के सही होने का फॉर्मूला क्या है, ये कोर रियलिटीज ऑफ लाइफ है। मेरे लिए पीएचडी इतना अहम नहीं है जितना इल्म अहम है। दीन में इल्म कैसे मिलता है, पीएचडी तो मुझे पता है कैसे मिलती है, इल्म कैसे मिलता है, दीन मुझे बताएगा इल्म कैसे मिलता है। दीन में खुशी कैसे मिलती है, गाड़ी तो मुझे पता है कैसे मिलती है, मुझे पता है घर कैसे मिलता है, खुशी कैसे मिलती है, इस पर मेहनत करें तो फिर आप यकीन तक पहुंचते हैं।
आपको समझ में आता है भाई ये ड्रामा क्या हो रहा है। आखिर में एक और वाक्य सुनाता हूँ आपको, मैं आपसे कह रहा हूँ आप मत छेड़िए, आप नाम लगाओगे। हम कराची में दर्स वगैरह देते थे तो एक जवान लड़का था, दुबला पतला था बेचारा, शरीफ उन्नफ्स टाइप का, वो हमारे दर्स वगैरह में आता था, ACCA कर रहा था उस जमाने में। तो आया हमारे पास कहने का कि मैं मोहरान मैं चला जाऊँ, ईरान जाना चाह रहा हूँ। आगा साहब देख आगाजैदी कहता था, आगाजैदी मुझे ईरान जाना है, मुझे वहाँ भेज दें। मैंने कहा भेज तो दूंगा लेकिन बड़ी मुसीबतें आती हैं, ये होता है। कहने का मैं तो ट्राई करता हूँ। मैंने कहा ACCA कंप्लीट कर लो। कहने का मुझे मेरी चार्म नहीं है, अभी एक डेढ़ साल हुआ है, ढाई साल अभी और पड़ा है, मेरे लिए चार्म नहीं है, मैं बिलाज में ख्वार होता रहूँगा यहाँ पर, मुझे भेज दें। मैं उसको कहीं ऐसी कहा ठीक है भाई तुम चले जाओ, उसके बाबा से बात की, वो बड़ा लड़का था उनका, तो वो चला गया बेचारा, वो कम चला गया। अच्छा भला ACCA करता हुआ लड़का था, मतलब कम से कम लो IQ तो सही होगा उसका, तभी तो कर रहा था वो वहाँ पे गया। जो पहला एप्टीट्यूड टेस्ट था, जो एक्चुअली IQ का टेस्ट था, बहुत ही सिंपल सा एक, फेल हो गया। मैंने कहा भाई ये तो सही बात नहीं है, लड़का अच्छा है, बड़ा लड़का था वो, तुम कैसी बातें कर रहे हो यार, ये टेस्ट फेल होने का मतलब क्या है, इसको 2+2=4 नहीं पता, कैसे हो सकता है। तो वहाँ पे मेरा एक दोस्त था ईरान में, मैंने उससे कहा कि यार भाई ये बात सही नहीं है यार, ये इस तुमने IQ टेस्ट में फेल करके कह रहे हो फेल हो गया, ये तुम्हारा टेस्ट लेने वाले एग्जामिनर ने कोई गड़बड़ की है, उससे कहो दोबारा ले, ये तो ये कोई मसला है। तो वो दोबारा लिया और फिर फेल हो गया। अभी यार मैंने कहा भाई मैंने अच्छा वाला साहिब दिमाग भेजा था, ये किसका दिमाग कहाँ चला गया ये। तो मैंने उसको फिर कहा अपने ईरानी दोस्त को, मैंने कहा बंदे खुदा ये कोई डर गया है, पता नहीं इसके ऊपर क्या हो गया है, तुम भाई इसके ऊपर रहम करो, इसका टेस्ट एक और दफ़ा ले लो, अब उस एग्जामिनर से मत लो। कहने का अच्छा ऐसा करो तुम बताओ मुझे क्या करना चाहिए। मैंने कहा देखो ऐसा करो, दो तीन एग्जामिनर्स की ना एक कमेटी बना दो। तो मैंने कहा अगर वो दुश्मनी कर रहा है बाकी दो पकड़ लेंगे। तो उसने तीन एग्जामिनर्स की एक कमेटी बनाई, वो फिर फेल हो गया। अब मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या हो रहा है, मुसीबत। अच्छा इसी दौरान मैं वहाँ पर गया, वो बेचारा इस कहानी में कई महीने लग गए। अब जाहिर ये थोड़ी होता है कि आपने एकदम दिया वो एग्जामिनर बैठ गया, इस कहानी में कई महीने लग गए। इस दौरान में मैं ईरान गया, वो मुझे मिला, कहने का कि आजादी में ही तो जिंदगी बर्बाद हो गई, मैं ACCA का भी नहीं रहा, यहाँ पर भी मैं एप्टीट्यूड टेस्ट में फेल हो रहा हूँ, बताओ ये क्या मुसीबत आ गई है, दिमाग मेरा खराब हो गया। तो मैंने जाके उससे बात की अपने ईरानी बंदे से, मैंने कहा भाई ये क्या हो रहा है, मैं इसको ठीक ठाक भेजा है। कहने का यार इसके साथ मुसीबत ये, इससे पूछो तुम्हारा नाम क्या है। कहता है हाँ हाँ बताता हूँ, ये ऐसा आदमी है। तो मैंने कहा भाई मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। खैर मैं अभी इस जमाने में सोच साच रहा था तो एक बंदे का पता चला कि जो फाइनल डिसीजन है वो इसके हाथ में है। मैंने कहा ठीक है मैं थोड़ा सा होमवर्क करता हूँ, उस बंदे तक जरा अप्रोच निकालता हूँ, फिर मैं उससे जाके बात करूंगा। मुझे मशहद जाना था, मैं थोड़ा अपने काम में मशगूल हुआ, ये भाई खुद ही चले गए। उस आदमी से जाके बात की, वापस आए, कहने गए आवा साहब मैं खुद जाके उससे बात कराया। मैंने कहा भाई ये तुमने क्या कर दिया। कहने का उसने मुझसे कहा है कि अब जब तक मैं इस सीट पे हूं तुम्हारा दाखला नहीं होगा। मैंने कहा बेटा इससे ज्यादा खराब आप कुछ और कर सकते थे, एक तो कि तीन दफा तुम टेस्ट फेल करके आ गए, उसके बाद एक आखिरी उम्मीद रह गई थी कि उसको मैं जाके कुछ कर लेता, तुमने जाके वो भी काम खराब करा दिया और तुम वो कहलवा के आ गए। कहने का अच्छा अब मैं क्या करूँ, पाकिस्तान वापस चला जाऊं। मैंने कहा 3 दिन दो मुझे, मैं मशहद जाता हूँ, शायद मौला की फजल से कोई रास्ता निकले। मैं मशहद गया, बिल्कुल मैं आपसे यानी थोड़े से शायद अल्फाज चेंज हुए होंगे, कहानी यही है। मशहद गया, मशहद में मेरे दिमाग से निकल गया कि मुझे उसके लिए दुआ करनी। अब जनाब अली मैं भी तो टेस्ट में फेल होने वाले बंदों में से, मैं मशहद से वापस आया तेहरान, तेहरान से घर कौम आ रहा था, सुबह सुबह की फ्लाइट थी, तो रास्ते में सूरज निकल रहा था। सूरज निकलता देखकर और वो उसका एक अजीब सा मंजर था, सहरा में सूरज निकल रहा था, और मुझे अचानक इसकी याद आ गई कि अब ये इतने महीने यहाँ रहने के बाद वापस जाएगा, ये भी सादात नस्ल में से है। तो पता नहीं क्यों मेरा दिल बहुत भर गया। मैंने बीबी से रुजू किया, खुम में बीबी मासूमा को अपने जहन में लाकर कहा, मैंने कहा बीबी आपका बच्चा है, अपना मुल्क छोड़ कर आया है, और अब 8 महीने 6 महीने यहाँ रहने के बाद ये नाकाम ना मुराद वापस जाएगा, बीबी ऐसे तो नहीं हो, आप इसका हाथ संभाल लें, इसका मसला हल कर लें। मैं थोड़ा सा रोया भी, आपको भी थोड़ा सा रोना आ जाता होगा ऐसी बातें सुन के, मैं रोया भी थोड़ा सा। फिर मैं कुम वापस आया, मैंने सोचा कि अब मैं 10-11 बजे से अपनी कार्रवाई शुरू करूंगा, मैं सो गया।
उठा तो वो पहले ही बाहर बैठा हुआ था। अब वो बाहर आया, मैंने कहा मुझे यकीन है पूछेगा कि आपने दुआ की या नहीं की, क्या हुआ? तो मैंने कहा हाँ भाई क्या हुआ? कहने लगा पता नहीं क्या हुआ मेरा एडमिशन हो गया। अब एडमिशन कैसे हुआ? कहने लगा मैं उसी के पास दोबारा गया जिसने कहा था मैं जब तक बैठा हूं मैं नहीं दूंगा। कहने लगा मैं गया, उसने कहा कि लाओ मैं तुम्हारा एडमिशन कर रहा हूँ, जाओ। ऐसे जब मैं मस्जिद जा रहा था ना तो मैंने इससे कहा था, मैंने कहा देखो बेटा एक बात याद रखना, ये जो ठप्पे हैं ना ये असली ठप्पे यहाँ नहीं लगते, ये कहीं और लगते। असली ठप्पे ये नहीं लगाते, ये अपने ठप्पे लगाते हैं। ये कायनात अहले बैत की मिल्कियत है, असली ठप्पे उन्होंने लगाने। जिस दिन वो लगा देंगे हो जाएगा, और जब तक वो नहीं लगाएंगे तुम मारते रहो सर कुछ नहीं होने का, उधर से लगवा लो। अब मुझे बताइए जब मेरा ये तजर्बा हो गया है तो मेरा यकीन बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा? अब एक और कहानी सुनाए, कहानी पे कहानी देखिए। बहुत तेजी से आयतुल्ला बहजत बार बार मरहूम, खुदा उनकी रूह को अजमत पहले से ही दिया हुआ, हम लोगों की दुआ से क्या हुआ और अजमत नसीब फरमाए। जनाब अली बार बार उनसे कोई सवाल पूछता था, मेरी ये मुश्किल है वो मुश्किल है, कहते थे नमाज जाफर तैयार पढ़ो जुम्मे के दिन जोहर से पहले, उस तरह जिस तरह मफातिल जनान में लिखी है। अच्छा मैं भी बोल देता था लोगों से, कोई पूछता था मैं कहता था आगा बहजत ये कहते थे। एक बात जहन में रखिएगा, जब भी आप किसी को बताए ना कि ये करो या वो करो तो ये बताइएगा कि किसने आपको बताया था। अगर आप वो नहीं बता रहे ना तो इसका मतलब है आपके अंदर एक अनानियत आ रही है। हमेशा पीछे से बताइए उसने ये बताया था, ताकि आपके अंदर गुरूर ना आए। तो मैं हमेशा ये बताता था आगा बहजत ये कहते थे आगा बहजत। फिर एक दफा क्या हुआ, मेरा एक पासपोर्ट फंस गया, मुझे कहीं जाना था वो मेरा पासपोर्ट फंस गया। अब अच्छा मैं मामूलन इन बातों पर खुदा से कहते हुए शर्म आती है मुझे कि यार ये क्या पासपोर्टों के लिए खुदा को कहना। अब मैंने कहा मैं भी नहीं कह रहा। अच्छा अब वो मैं तो परेशान कम था, जिसके यहाँ मुझे जाना था वो बेचारा परेशान हुए पागल फिर रहा। उसकी परेशानी को देखकर मैं सोचा यार मैं भी अब कुछ दुआ कर ही डालूं, बिलाखिर क्या मुसीबत में फंस गया। तो मैंने कहा अच्छा मैं फिर काम को पक्का करूं। मैं सोचता हूँ जब भी काम करो दीन के नाम पर तो सॉलिड करो फिर, सही है। मैंने कहा भाई वो तो कहते थे ना जुम्मे के दिन, चलो मैं रोजा भी रख लेता हूँ, काम पूरा होना, एक्सपेरिमेंट को सॉलिड होना चाहिए। एक्सपेरिमेंट में अगर एलिमेंट ऐसे हो जो अनडिफाइंड हैं तो फिर एक्सपेरिमेंट का क्या फायदा हुआ, साइंस में सब ऐसे ही होता है ना। तो मैंने कहा भाई ऐसा है मैं जरा काम पक्का करता हूँ, मैं ऐसा करता हूँ रोज़ा भी रख लेता हूँ ताकि मेरे जबान में जो गुनाह होंगे वो रोज़े की शायद बरकत से इधर उधर हो जाएंगे, ठुक जाते हैं। रोज़ा सुपर होता है, रोज़ा ढाल बन जाता है ना गुनाहों के सामने। तो मैंने रोज़ा भी रख लिया, फिर मैं जुम्मे का इंतजार करता रहा। मैंने कैलकुलेशन की, नमाज जाफरे तैयार पढ़ने मुझे इतनी देर लगेगी, जोहर का वक्त 12:38 है तो मैं बिल्कुल जोहर के नज़दीक ला के ख़त्म करूंगा, तो उन्होंने कहा था जोहर से पहले। तो मैंने कहा भाई सारे काम सॉलिड करो। मैंने कहा भाई ये भी तो मसला है कि नमाज पढ़ने के बाद फिर कब खुदा मेरी दुआ पूरी करे। तो मैंने अपने दिमाग में रैंकिंग की, मैंने कहा बेहतरीन तो ये है कि जब मैं नमाज ख़त्म करूँ तो जोहर से पहले खुदा दुआ पूरी कर। तो मैंने कहा भाई बीच में 4-5 तो डाल दो यार कम से कम, ताकि कॉज और इफेक्ट में कोई तो बैलेंस हो जाए। मैंने कहा ठीक है ऐसा करते हैं 5 बीच में डाल देते हैं। फिर मैंने कहा देखो आइडियल कंडीशन ये है कि जोहर से पहले 12:40 से पहले आपकी दुआ पूरी हो गई, एक। सेकंड इन लाइन क्या है, सेकंड इन लाइन ये है कि मगरिब का सूरज डूबने से पहले, जुम्मे का सूरज डूबने से पहले दुआ पूरी हो गई, दो। तीसरा ये है कि भाई आज नहीं हुई 2-3 में हो गई, और बदतरीन ये है कि हुई नहीं असला, चलो कोई बात नहीं। तो मैंने कहा ठीक है, फिर मैं रोज़ा रखा, फिर नमाज जाफर तैयार का टाइम देखा, फिर सही वक्त पे नमाज जाफर तैयार शुरू की, और नमाज जाफर तैयार लंबी नमाज है, फिर उसमें एक दुआ भी थी। सारे काम करके अपने हिसाब से उसमें लिखा हुआ है कि अगर आपकी आँख में मक्खी के पर के बराबर भी आंसू आ गए नमाज के बाद तो इसका मतलब ये है कि खुदा ने दुआ सुन ली है। पूरी करे ना करे मालिकुल मुताल है उसके हाथ, सुन ली है, चलो ठीक है। हमने नमाज पढ़ी और बिल्कुल प्रोग्राम के मुताबिक 12:40 से 5 पहले नमाज ख़त्म कर दी। अब 5 में मैं मोबाइल लेके बैठ गया कि अब क्या होता है।
अल्लाह शाहिद है, इसी 5 मिनट में ईमेल आया कि आपका पासपोर्ट हमने डिस्पैच कर दिया। इसी 5 मिनट में ईमेल आया मेरे पास कि हमने पासपोर्ट डिस्पैच कर दिया, पासपोर्ट आपको इतने दिन में रिसीव हो जाएगा। अब आप मुझे बताएं मेरा यकीन बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा? अब और क्या चाहिए भाई मुझे? फिर अब मैंने क्या किया है, मैं नमाज जाफर तैयार को बचा के रखा हुआ है। मैंने सोचा मैं ऐरे गहरे के लिए नहीं पढ़ूंगा, अच्छा सा कोई काम होगा जिसमें माकन कोई टाइट किस्म की मुसीबत आए तो फिर मैं उसके लिए पढ़ूंगा। मैं अपने टूल्स को बिला वजह में छोटे छोटे कामों पे क्यों इस्तेमाल करूँ? भाई इस तरह यकीन बढ़ता है, ऐसे यकीन बढ़ता है। एक्सपेरिमेंट्स करते रहिए दीन के नाम, और एक्सपेरिमेंट में क्या कीजिए, सॉलिड एक्सपेरिमेंट कीजिए, कोई वैक्यूम नहीं छोड़ें, कोई एरर, चांसेस ऑफ एरर जिसको हम लोग कहते थे ना, सोर्सेज ऑफ एरर। मुझे याद है हम सेकंड ईयर के एक्सपेरिमेंट्स की रिपोर्ट लिखते थे तो उसमें लिखते थे सोर्सेज ऑफ एरर, तो सोर्सेज ऑफ एरर को मिनिमाइज कर लें ताकि आपका एक्सपेरिमेंट सॉलिड एक्सपेरिमेंट हो। ठीक है, मैंने बड़ी कहानियाँ सुना दी साहब, कम का कहा था तब भी आधे घंटे से ऊपर कर दिया, मैं 40 मिनट के करीब कर दिया। अल कलाम ये जरूर कलाम, और बहुत माजर के साथ अब आप शुरू फरमाइएगा, दुरूद भेजें मोहम्मद व आल मोहम्मद। उन्होंने सवाल ये किया कि पाकिस्तान में शियत के ऊपर जो मुश्किलात आई हैं या इस वजह से आई हैं कि हम शिया हैं तो ये मुश्किलात आई हैं, या ये कि चूंकि पाकिस्तान ओवरऑल कोलैप्स कर रहा है तो इसमें हम भी मुसीबत में आ गए। ठीक है, मेरा अपने ख्याल है कि दोनों बातें सही हैं, दोनों बातें सही हैं। एक तो ये है कि पाकिस्तान कोलैप्स कर रहा है, पाकिस्तान के इंस्टीट्यूशंस प्रॉब्लम में आए हैं, ये बात सही है। मेरा अपना ये ख्याल है कि कॉन्टेम्प्रेरी वर्ल्ड के अंदर कोई कंट्री दुनिया में शायद ही ऐसा हो। एक बात ध्यान में रखिएगा, मेरी स्पेशलाइजेशन पॉलिटिकल साइंसेस में, ठीक है, तो आप ये नहीं सोचिएगा मैं तुक्के मार रहा हूँ यहाँ पर, तो मुझे कॉन्टेम्प्रेरी वर्ल्ड का नहीं पता या दुनिया के नक्शे का नहीं पता, नहीं, ये मुझे भी पता है क्या है। कॉन्टेम्प्रेरी वर्ल्ड के अंदर शायद ही कोई मुल्क ऐसा होगा जिसकी जियो स्ट्रेटजिक वैल्यू पाकिस्तान की जैसी हो और उसकी हुकूमत इतनी कमजोर। ये बदकिस्मती से हम जो स्ट्रेटजिक वैल्यू हमारी टॉप ऑफ द लाइन, और जो हमारी हुकूमत है सेंट्रल गवर्नमेंट वो वन ऑफ द वीकेस्ट इन द वर्ल्ड है। सही, अच्छा उसका रिजल्ट क्या है, हमारे मुल्क के अंदर कम अज कम 8 मुल्कों की एजेंसीज धड़ल्ले से काम कर रही हैं, कम अज कम 8 मुल्कों की एजेंसीज बॉर्डरलेस कंट्री के अंदर अपना काम कर रहे हैं। अच्छा जिस मुल्क के अंदर 8 मुल्कों की एजेंसीज काम कर रही हों वो बिल्कुल उसी देख की तरह है जिसको 8 कुक पका रहे हैं, 8 बावर्ची मिलकर एक खाना बना रहे हैं, तो अब आप समझ लीजिए उस खाने के साथ क्या होने वाला है। 2 कुक एक डिश बनाए तो मामला ख़राब हो जाता है, 8 बना रहे हैं। अच्छा अब इन 8 के फॉर्मल और इनफॉर्मल अलाइंसेस भी, और 8ों के फॉर्मल इनफॉर्मल अलायंसेस का नाम तालिबान है। अब आप ढूंढ लीजिए कौन सा तालिबान है। मेरे भाई एक खिचड़ी बनी हुई है पाकिस्तान के अंदर। अच्छा इसके ऊपर इंस्टीट्यूशनल वीकनेसेस, चाहे वो इंस्टीट्यूशन पॉलिटिकल हो, चाहे वो इंस्टीट्यूशन इकोनॉमिकल हो, चाहे वो इंस्टीट्यूशन कल्चरल और सोशल हो, वो सब की इंस्टीट्यूशनल वीकनेसेस इसके अंदर और बिल्कुल स्पाइसेस को ऐड किए चले जा रहे। तो मिसाल के तौर पर आपका FBR टैक्स की क्या हालत है, आपके अंदर जनाब आली मिसाल के तौर पर सिविल सर्विसेज की क्या हालत है, यू नेम इट, और आपको पता है सूरत हाल क्या है। तो पाकिस्तान कोलैप्स कर रहा है। ठीक है, अब इसमें मैं थोड़ा सा एक और बात भी कहता हूँ, मुझे पाकिस्तान के दोस्त अहबाब हैं वो कहते हैं भाई तुम बहुत ऑप्टिमिस्टिक टाइप के आदमी। एक वो ऑप्टिमिज्म होता है जिसकी कोई बेस नहीं होती, कल मैंने सुबह एक अच्छा परिंदा देखा तो आज का दिन अच्छा गुजरेगा, ये बेसलेस ऑप्टिमिज्म जिसे कहते हैं ना। एक दफ़ा एक ऑप्टिमिज्म ऐसा होता है जिसके पीछे कुछ कैलकुलेशंस होती हैं। मैं आपकी खिदमत में
एक बात अर्ज करता चले, मैं खुद 20 साल से पाकिस्तान में हूँ, मैं खुद अंडर स्ट्रैक हूँ, मुझे हमेशा असलाह अपने साथ रखना पड़ता है, मैं हमेशा प्रॉब्लम्स में रहता हूँ, सारी बातें उनको छोड़ दीजिए, मुझे उससे कोई फर्क नहीं। इसके बाद मैं आपसे कह रहा हूँ इस कंट्री का फ्यूचर अच्छा है, इस कंट्री का फ्यूचर अच्छा है। अब आप में से शायद ही किसी को यकीन आएगा कि भाई ये यार ये कैसे हो सकता है, ये तो डूबा हुआ मुल्क है, ये तो बर्बाद मुल्क है। अलजान मोहतरम, बाज़ औक़ात क्या होता है कि आपको थोड़ा सा पीछे जाकर एक और डेप्थ देनी पड़ती है। मिसाल के तौर पर आप, आपकी बिल्डिंग माशाल्लाह बहुत खूबसूरत बिल्डिंग है, वहाँ जब मैं एंटर हो रहा था मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि ये सेंटर होगा, क्योंकि तो जब इन्होंने टर्न मारा मैंने पूछा ये क्या है, कहने लगे हमारा सेंटर। मैंने कहा अल्लाह अकबर, मैं कभी सोच ही नहीं पा रहा था। सही, अच्छा कभी ऐसा होता है आपकी बिल्डिंग बहुत पुरानी हो जाती है, आपको उसको रेनोवेट करना पड़ता है, आप एक आर्किटेक्ट को लेकर आते हैं, कहते हैं मुझे रेनोवेट करवाना, तो वो जैसे ही रेनोवेशन कर रहा होता है ना तो अपने दिमाग में उखाड़ पुछाड़ शुरू कर देता है, ये गिरा दूंगा, ये उठा दूंगा, ये कर दूंगा। अच्छा जैसे ही वो काम शुरू करता है तो जो बना हुआ होता है वो भी टूट जाता है। अच्छा अगर कोई टूटे हुए को देखे तो आर्किटेक्ट से क्या कहेगा कि यार जो कुछ था तूने वो भी ख़त्म कर दिया। सही है, लेकिन आर्किटेक्ट ये कह रहा होता है कि प्लीज लेट मी फिनिश माय जॉब, फर्स्ट हैव पेशेंस। ये सभी चाहिए, तुमने बरसों की खराबियां यहाँ पे जमा की हैं, इतनी आसानी से सही नहीं। हमारे मुल्क में बरसों की खराबियां जमा हो गई, ये जो बरसों की खराबियां जमा होंगी ये इतनी आसानी से जाएंगी नहीं। सही है, तो फिर आप कहेंगे फिर ऑप्टिमिज्म किस बात का? ऑप्टिमिज्म इस बात का है कि फंडामेंटली कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो इस कॉम में अच्छी हैं, कुछ चीज़ें इस कॉम के अंदर ऐसी हैं जो बहुत अच्छी हैं, वो आपको उसके ऊपर जाकर जब नज़र पड़ती है तो आपको देखना पड़ता है कि नहीं यार ये कॉम कुछ है। मैं आपको मिसाल अर्ज करूँ, फ्लड आया था तकरीबन सेप्टेम्बर में, फ्लड तकरीबन 4 साल पहले जो आया था, और वो मैं उस तमाम रीजन्स को बाय रोड जाता रहता हूँ जहाँ पे फ्लड वगैरह आया था और आता रहता है, तो वहाँ पे जाता रहता हूँ। तो मैं अपने दोस्तों को फ़ोन करके पूछता रहता था कि वो गांव क्या है उसकी पोजीशन, तो किसी ने कहा वो 5 फुट पानी में, किसी ने बताया 4 फुट पानी के अंदर, मौलाना पानी तो चला गया है अभी तो सारी डर्ट उसके ऊपर पड़ी हुई है। तो मैंने कहा किसान बेटा है वो बताओ खेतों के निशान बाकी हैं, मैंने मौलाना कहाँ खेत का निशान, सब के ऊपर डर्ट आ गई है, वो कोई खेत नहीं बचा, सब खत्म हो गया। अच्छा अगर काश्त नहीं होगी तो अप्रैल में आटा कहाँ से आएगा? मैंने कहा बेटा इसका मतलब ये है कि हम मई तक पहुँचते पहुँचते बहुत हमने तीर मारा तो जुलाई तक पहुँचते पहुँचते हम पिछले साल का जो वीट का स्टॉक है वो कंज्यूम कर चुके होंगे और नए साल का वीट का नहीं आएगा, तो इसका मतलब ये कि अगस्त तक आते आते हमारे पास स्टैमिना आएगा और हम फंस जाएंगे। ठीक है, अब हमने कैलकुलेशन शुरू कर दी, उसके बाद दोस्तों से कहा देखो भाई ऐसा है पिछले सालों में किसी ने कॉटन लगाया था या नहीं लगाया था, अल्लाह का वास्ता इस साल तो वीट ही लगा दो, अगले साल कमा लेगा, इस साल वीट लगा दो, कॉटन छोड़ दो इस दफा, जो भी लगाते हो छोड़ दो, इस साल वीट चाहिए। अब जनाब यानी मेरा एजम्पशन ये था कि हम कुछ भी करने हम फैमिली में फंसेंगे, हम नहीं निकल पाएंगे, और पाकिस्तान में फैमिन का मतलब आपको पता है 18 करोड़ आबादी और सारा खाना वहीं से आना है जहाँ पे फ्लड आए। फरवरी और मार्च तक आते आते हमारे दोस्तों ने हमें रिपोर्ट की कि मौलाना हम फैमिन में नहीं आएंगे, हम नहीं आएंगे। मैं गया कुछ समझ नहीं आ रहा, लेकिन सर एक बहुत छोटी सी बात है, अगर एक एकड़ जमीन को आपने फर्ज करने सही करना है, सही करने का मतलब उसके ऊपर डर्ट आ गया, अपने आप में उसको थोड़ा सही करना पड़ेगा, तो आपको तकरीबन 30,000 रुपये मसलन चाहिए थे, 20 फीट ये वो सब मिला, मैं ऐसी रफ एस्टिमेट। तो अगर आपके पास मिसाल के तौर पर फर्ज कर लेते हैं 4 लाख एकड़ है तो कितने पैसे चाहिए आपको? 400,000 × 30,000 रुपीज़, तो इट गोज इंटू बिलियंस में चाहिए। तो मैंने कहा यार ये जो बिलियंस है ये गवर्नमेंट नहीं लगाएगी, ये तो गवर्नमेंट नहीं लगाती, कोई एनजीओ भी नहीं लगाएगी, इसका मतलब हम लोग मारे गए। और फरवरी मार्च तक आते आते पता चला कि नहीं सरकार ये पैसा लग गया। मैंने बोली क्या हुआ, किसने लगाया? किसी ने लगाया, पब्लिक ने खुद किया।
कुछ एनजीओज में बीज दिए थे बस, बाकी सब पब्लिक में थे। कुछ एनजीओज में डीजल के पैसे दिए थे ट्रैक्टर के, बाकी पब्लिक में थे। तो कहीं पे किसी ने बीज के पैसे दिए थे, कहीं किसी ने डीजल के पैसे दिए थे, बाकी लोग खुद कर गए, वो निकाल गए। मैं आपको गारंटी से कह रहा हूँ कि दुनिया में अगर 220 कौमें हों, मुल्क, बहुत कम मुल्क ऐसे होंगे जो ये कर पाएंगे जो हमारे कौम ने कर दिया। ये हर एक के बस का नहीं है, ये हमारी कौम के बस का है। ये वो धोती पहने हुए जाहिल, जद, गंवार, उजड़, ये उनके बस का है। ये मौत को एक्सेप्ट नहीं करते, ये मौत से लड़ते हैं। ये आपकी कौम की क्वालिटी है। अगर आप कराची की कंडीशन में किसी और कौम को रखें ना, तो उसका बाजा बच जाएगा, कराची वाले झेल गए। मैं खुद झेल गया, 20 साल हो गए। तो अजीजान मोहतरम, अपने कौम की क्वालिटी को पहचानो, ये कौम बड़ी अजीब कौम। अच्छा, इसमें दीन है या नहीं है? इसमें तीन ही दीन, सिर्फ ये है कि मुनहरिफ होता है, सिर्फ ये है कि ये बेचारा बेवकूफ बनता है, कभी जौलब के पीछे चलता है, कभी बिन लादिन के पीछे चलता है, इधर जाता उधर जाता, लेकिन बेचारा जाता दीन के नाम। आप यकीन फरमाइए, दुनिया के चंद होशियार तरीन सियासतदानों में, अब मैं मजहबी कॉन्टेक्स्ट से बाहर निकल के ऐसी आपसे कह रहा हूँ, दुनिया के चंद होशियार तरीन मजहबी सियासतदानों में आयतुल्ला खामनाई होंगे, अगर ना हो सबसे ज़्यादा होशियार, सही। और इनका कहना यह है कि पाकिस्तानी कौम अजीम शान कौम। जब फ्लड आया ना, तो आयतुल्ला खामनाई ने जुम्मे का खुतबा दिया, और जुम्मे के खुतबे में कहा कि पाकिस्तानी कौम की फ्लड में मदद करना वाजिब है, और रोने लगे, यानी कि मैं इस कौम की कुर्बानियों को देखता हूँ ना, और इसकी मजलूमियत को देखता हूँ, तो मुझे रोना आता है इसको। यह आपकी कौम है, इस खातिर मुझे पाकिस्तान बहुत पसंद है, इसकी अवाम ताकतवर अवाम, इसे बहुत दम है। ये इनके अंदर वो क्या आपके यहाँ जुमला इस्तेमाल करते हैं, ये रिजाइलेंस क्या कहते हैं, रेजिलेंस, मुकावमत बहुत ज़्यादा है, ये लोग मानते नहीं। हाँ साहब, मैंने पहाड़ों के ऊपर, पूरी पहाड़ी के ऊपर हल चलते हुए देखा है, पूरी पहाड़ी हल चली गई। मैं कहना हैरान रह गया, मैंने कहा भाई मुझे पता है इस पहाड़ी के अतराफ में कहीं दरिया नहीं, और अगर दरिया हो भी तो 3,000 फुट ऊपर दरिया का पानी नहीं आएगा। देयर इज नो पंप के जो 3,000 फुट ऊपर फेंकेगा, और अगर कोई अपने खेत को 3,000 फुट पंप से फेंक कर ऊपर लेके जाएगा, उस खेत में सोना उगाएगा क्या कि वो 3,000 फुट ऊपर पंप करने के पैसे पर भरेगा उसको? मैं कहता यहाँ पर कोई दरिया नहीं, यहाँ पर कोई नहर नहीं है, इसने इतना ऊपर 3,000 फुट पे जाके जो हल चलाएंगे, ये क्या चलाएंगे? कहने सर, ये हर साल चलाते हैं इस उम्मीद पर कि शायद इस साल बारिश हो। ये हर साल ये मेहनत करते हैं। हाँ सर, बहुत अच्छी फॉर्म। अच्छा, अगर ये इतनी अच्छी कॉम नहीं होती ना, तो ये 8 मुल्क की एजेंसियां यहाँ नहीं आती, कचरे के पीछे थोड़ी आती है, आती उसी के पीछे, इसके अंदर कुछ दम है तभी तो आएंगे, वरना क्यों आए हैं आप? तो अजान मोहतरम, हमारी कॉम के, अच्छा, टैलेंट की कमी है क्या? आप तो अमेरिका में बैठे हैं माशाल्लाह, आप जानते हैं यहाँ की पाकिस्तानी दोनों किस्म का टैलेंट ना, इधर का भी उधर का भी नहीं, टैलेंट को आप डिनाय नहीं कर सकते, चाहे ठीक है उधर का भी करता है। मैं आज कर रहा हूँ, बहुत अच्छा कि मैं वापस ले आऊँ। अच्छा, अब ये तो पाकिस्तान है, तो प्रॉब्लम ये है कि इस वक्त कोलैप्स कर रहा है, लेकिन कोलैप्स नहीं करेगा, मैं आपको गारंटी से कह रहा हूँ, ये कोलैप्स नहीं करेगा, ये बच जाएगा, और इसकी इकॉनमी भी सर्वाइव करेगी। मुझे इसकी काफ़ी डायनामिक्स पता चले हैं 20 साल के अंदर, मैं बहुत मगजमारी थी इसके साथ, तो ये सर्वाइव कर जाएंगे, ये दौर निकाल लेंगे। अच्छा, ये भी ये सब अच्छा, अब ये है कि लेकिन फिर भी प्रॉब्लम तो है, 8 मुल्कों की एजेंसीज वहाँ पे काम कर रही है, छीना झपटी सारी चल रही है। इस दौरान में शियत के साथ खासकर मुसीबत क्यों है?
खासकर मुसीबत की, खासकर इसलिए मुसीबत आई भी है कि भाई पूरी दुनिया की तमाम कौमों के अंदर सबसे ज़्यादा तेज़ी से जो दीन और मज़हब ताकत पकड़ रहा है वो शिया। अच्छा, स्ट्रेटजिक लोकेशंस पर, स्ट्रेटजिक रिसोर्सेज पर शिया बैठे। भाई नमक की काम पे कौन बैठा भाई? ये स्ट्रेटजिक रिसोर्स नहीं है, नमक स्ट्रेटजिक रिसोर्स नहीं है, लेकिन तेल के कुएं पे कौन बैठा हुआ है? ये स्ट्रेटजिक रिसोर्सेज। अब आप जाके पूरी दुनिया के स्ट्रेटजिक रिसोर्सेज के ऊपर चेक करें तो आपके पास मिडिल ईस्ट में मिसाल के तौर पर 40% डेयरी प्रोडक्शन जो ऑयल के वो मिडिल ईस्ट से हो रही है। मिडिल ईस्ट के ऑयल के ऊपर कौन बैठा हुआ है? आप देखेंगे शिया। सऊदी अरब का उतारा ऑयल प्रोड्यूसिंग जितना भी पैच है सारा शियों के हाथ में। इधर से ईरान ले लो, उधर से इराक ले लो, इधर से बहरीन, आप कहाँ बैठे हैं? अच्छा, अब मुसीबत ये है कि चलो जब तक बैठे थे और खामोश बैठे थे तो किसी को हमसे कुछ नहीं था, अब रीअवेकनिंग भी आ गई हमारे अंदर। अब शिया रिवाइवल के ऊपर कितनी किताबें तो यहाँ के स्कॉलर्स ने लिखी, नसर साहब और ये सब, इन सब लोगों ने, इनको सबको नजर आ रहा है कि हाँ भाई ये तो कौम खड़ी हो गई। मुसलसल गुज़िश्ता 30-35 साल के अंदर कंटिन्यूस हमारा ग्राफ ऊपर जा रहा है, एक करके हुकूमतें हमारे सामने सरेंडर हो रही हैं, एक के बाद एक करके हम दुश्मनों को शिकस्त दिए चले जा रहे हैं, ये पूरी दुनिया को नजर आ रहा है। इसराइल जिसको पूरी दुनिया में कोई शिकस्त नहीं दे पा रहा था वो नाकाबिल शिकस्त समझे जा रहे थे, उनको आपके बच्चों ने शिकस्त दी, उठाया उनका ठीक है, हम आते हैं, हम बताते हैं। और माशाल्लाह सैयद का जो जुमला था वो बड़ा जबरदस्त, 2006 में जब जंग शुरू हुई तो उसके 5वें दिन उन्होंने एड्रेस किया और सैयद ने कहा कि अब हम इनको बताएंगे कि अली के बेटे कैसे लड़ते हैं, हम बताएंगे। इस वजह से हम टारगेट बन गए बलूचिस्तान में, जहाँ अब फिर उसके बाद एक होता है एक स्ट्रेटेजिक वैल्यू आपकी डिफाइन हो गई, अब उस स्ट्रेटेजिक वैल्यू को आप एक्सेप्ट करें या ना करें आप टारगेट बनेंगे। फर्ज कर लें आपके हाथ में 1 किलो गोल्ड है, आप कह रहे हैं मेरे पास नहीं है और है, चोरों को पता है कि है, चोरी करने आएंगे या नहीं आएंगे? अच्छा वो चोरी करने आया, आपने कहा भाई तुम मेरे पास क्यों चोरी करने आया, मैं तो गरीब आदमी हूँ, तो कहेगा हाँ बेटा गरीब तो है तो मुझे पता है तुम्हारे पास क्या है। आप शिया है, आप कह रहे हैं भाई मेरे पास कुछ नहीं है मुझे क्यों मार रहे हो, वो कह रहे हैं मुझे पता है तेरे पास क्या है मैं इसलिए मार रहा हूँ। अब वो हजारा लाख कहना भाई हमारा कोई ताल्लुक नहीं है इस मसले से, तो कहें नहीं हमें पता है तुम लोग क्या। अरे इन सब के जहन में एक मुसीबत आई हुई है, वो क्या है? शिया फिर शिया है, कभी ना कभी जुल्म से लड़ेगा, ये हम लोगों को जुल्म के खिलाफ मुकाबले में साइलेंट सेल समझते हैं, ये इनके दिमाग से नहीं निकल रहा, यानी ये शिया को इस चैप्टर से निकाल कर देखते ही नहीं है। किस चैप्टर से? कहते हैं भाई ये मानने वाला है अली का जो जुल्म से सारी जिंदगी लड़े, ये मानने वाले हैं इमामों के जो सारी जिंदगी जुल्म से लड़े, अपने इमामों से इनका अटैचमेंट एक दिन के लिए भी कम नहीं होता। अच्छा चलो इनके मानने वाले को नहीं पता कि इमाम कौन है, कभी पता चल गया तो क्या हो, जिस दिन इसको पता चल गया मेरे इमाम कौन थे ये उस दिन खड़ा हो जाएगा। इसका मतलब ये क्या है? ये है साइलेंट सेल, इसका रिस्क नहीं लिया जा सकता कि इसको छोड़ दें और ये कभी जाग जाएगा, तो वो नहीं छोड़ रहे। अच्छा अब मैं भी कहता हूँ हाँ चलो ठीक है भाई, चलो तय हो गया कि यार चलो हम साइलेंट सेल हैं ना, अब हम ऐसा कर रहे हैं हम साइलेंट नहीं है हम बोलने वाले सेल, मारो। अब मुझे एक और बात समझ में आई है, हम एक और मटेरियल एविडेंस इसमें लगा देता हूँ। मैंने अपनी ज़िंदगी में मैसेकर्स पढ़े हैं, देखे तो कम ही है, एक आदमी शायद बताने का भी नहीं, तो वो पढ़े अब काफ़ी हैं, तो मेरी आंखों के सामने जो मेरी लाइफ में मैसेकर्स हुए हैं उसमें दो बहुत प्रोमिनेंट मेरे दिमाग के ऊपर असर छोड़ गए। एक तो बोस्निया हर्ज़गोविना के अंदर 94-96 के दौरान जो वहाँ पर सर्बियंस ने बोस्नियंस का किया वो बहुत बुरा था, और दूसरा उसी जमाने के नज़दीक रुवांडा और बुरुंडी के अंदर एक जंग हुई थी सिविल वॉर हुट्स और टूटी कबीलों के दरमियान, वो भी बहुत बड़ा मैसेकर था और वो शायद बोस्नियन से ज़्यादा बड़ा था, चूँकि वो 30 और ऑन एवरेज 10,000 लोग
तो वो बहुत बड़ा मैसेकर था। अच्छा, इन दोनों को जब मैंने देखा और इसमें लाखों लोग भरे थे और वो हुआ, ये हुआ, वो हुआ, कहने का भी नहीं है, कैसे कह सकता इंसान। इन सब के बावजूद वो कौन है? Bosnians still Bosnians, Serbians are still Serbians, Bosnia create हो चुका है, Rwanda, Burundi दोनों मुल्क अपनी जगह पर हैं, Hutu Tutsi दोनों कबीले अपनी जगह के ऊपर बैठे। अब मैं आपकी खिदमत में कैलकुलेशन करूं, मैं कराची में रह रहा हूं, कराची में कम से कम 15% शिया हैं, कराची की अपनी आबादी 2 करोड़ को टच कर रही है। इसका मतलब यह है कि हम लोग 2.5 से 3 मिलियन के दरमियान होंगे, 2.5 से 3 मिलियन के दरमियान हम लोग रहे होंगे। अच्छा, अब मैं कैलकुलेट करता हूं, हमने वो दिन देखे जब हमने हर रोज एक जनाजा उठाया, हर रोज एक जनाजा। तो मैं, अब आप कहेंगे ये बहुत हर्डलेस आदमी है, लेकिन कैलकुलेशन में आप जाने दीजिए इसको, रोजाना 10 उठाऊं, एक साल में कितने हुए 3,650, 10 साल में कितने हुए 36,000, क्या मैं खत्म हो जाऊंगा इससे? नहीं, कभी भी नहीं। ये अगर हर रोज हमारे 10 मारें और 10 साल तक हर रोज हमारे 10 मारते रहें, ये हमें कुछ नहीं कर सकते। तो हमें क्या चीज मार सकती है? खौफ, खौफ हमें मार सकता है। डरो नहीं, बस बस डरो नहीं, खत्म। यकीन माने, इतना सा सोल्यूशन है, डरो नहीं। तो लोग, अच्छा अब मिसाल के तौर पर मैसेकर हो रहा है, ये हो रहा है, क्यों ना डरें? तो मैं उनके सामने कहता हूं, तो देखो, हुसैन का मानने वाला मौत से नहीं डरता, बस तुम सिर्फ एक काम करो, परचम हुसैन बुलंद रखो, दैट्स इट। अगर परचम हुसैन बुलंद है, हम हुसैन के मानने वाले मौत से नहीं डरेंगे। अगर हम मौत से नहीं डरेंगे, फिर दुनिया की कोई ताकत हमें नहीं मार सकती। अच्छा, क्वेश्चन में लोग ऐड करेंगे, भाई ये जो डॉक्टर्स मर रहे हैं, इंजीनियर्स मर रहे हैं, इंटेलिजेंट मर रहे हैं, इन सब का हिसाब लगाएं तो फिर आपकी कौम में तो बहुत जाहिल गंवार रह जाएंगे। तो मैं आपको ये भी अर्ज करता चलूं कि कौमें सर्टिफिकेट से नहीं बनती हैं, कौमें कैरेक्टर से बनती हैं। सर्टिफिकेट होल्डर नॉट नेसेसरली कैरेक्टर होल्डर भी होगा। इनमें जो कैरेक्टर होल्डर होगा, उसके मरने से हमें लॉस उठाना पड़ेगा, लेकिन सर्टिफिकेट होल्डर के मरने से हमें लॉस नहीं उठाना पड़ेगा। अच्छा, आप सिर्फ एक काम करते रहिए, आप जितने भी मरने वाले हैं उनके पीछे कैरेक्टर को बड़ा करते रहिए, आपकी कौम कभी भी नहीं मरेगी। तो मैं कहता था, दो काम कर लो, नंबर एक, शहादत को इतना राज करो कि लोग मौत से डरना छोड़ दें। दूसरा काम ये करो कि जो मर जाए उसकी फैमिली को इज्जत दे दो, जो मर जाए उसकी फैमिली को इज्जत दे दो, खत्म, लोग मौत से नहीं डरेंगे। अच्छा, इस काम को मैंने अपनी लेवल पे कैसे किया? एक तो है कि हमने शहीद फाउंडेशन को सपोर्ट किया, कि शहीद फाउंडेशन बहुत अच्छा इदारा है, इसको स्ट्रेंथन होना चाहिए, उसके लिए हम जो कर सकते थे किया। दूसरा काम मैंने एक और किया, मैंने रिपीटेडली, चूंकि यहां पे अब रिकॉर्डिंग नहीं हो रही इसलिए बहुत ही आजादी है इस वक्त, रिपीटेडली 25 दफा ये कहा कि भाई मैं मरने को तैयार हूं, मारो। क्यों? आपको एक मॉडल देना पड़ता है लोगों को, अगर आपको कोई बात लोगों में डालनी है ना, तो उसके लिए प्रैक्टिकल मॉडल देना पड़ता है। आप लोगों से क्या कह रहे हैं? मरने से मत डरो। तुम डर रहे हो? अगर तुम डर रहे हो तो फिर कैसे लोग नहीं डरे? तो मैंने लोगों से कहा, भाई ठीक है, ऐसा है, मरने से नहीं डरना है ना, चलो मैं मरने से नहीं डर रहा, आओ मारो, मैं मरने को तैयार हूं। इस खातिर मैंने कहा, मैं पाकिस्तान में रहूंगा, नहीं छोड़ के जाऊंगा। अब मुझे एक बात पता है, 2 बात से ज्यादा नहीं होगी, या मैं जी गया या मैं मर गया। अगर मैं मर गया तो मैं शहीद हूं जो 10 साल से कह रहा था मरने को तैयार हूं, और अगर मैं जी गया तो मैं वो काम करता रहूंगा जो मैं जीने पे करता रह रहा हूं। सही है, विन विन कंडीशन है। अब ये मैं लोगों को दिखाया, मैं कहा देखो, मैं तुम्हारे सामने प्रैक्टिकल मॉडल हूं, मैं मरने को तैयार हूं, और मुझे मरने का कोई खौफ नहीं, तो मुझे जो जॉब दो जो मुझे समझ में आए कि करने की, मैं कर डालूंगा, खत्म। अभी कौम बहुत जबरदस्त कौम है। हम लोग जब ये ट्रक वगैरह पे होते हैं ना, रैलीज वगैरह के अंदर, तो हम लोगों को मॉब को एड्रेस करना होता है।
मौत बड़ी खतरनाक चीज होती है, ये सेकंड्स में स्प्लिट हो जाते हैं, सेकंड में इधर से उधर इनका बिहेवियर चेंज हो जाता है। तो आपको उसको एड्रेस करने में बहुत तैयारी करनी पड़ती है। अच्छा, वो तैयारी का मौका ही नहीं होता। मौत का मतलब है कि स्पॉन्टेनियस आपको खड़ा होना है, लेके चलना है। जो तैयारी वैयारी क्या करेंगे, वो पीएचडी थोड़ी, जिसके लिए आप थीसिस के लिए आपको टाइम मिला हुआ है। तो अब आपको क्या देखना होता है, आपको देखना होता है ये जो मॉब है इसके सेंटिमेंट्स कहाँ जा रहे हैं, इसके सेंटिमेंट्स कहाँ जा रहे हैं। तो मिसाल के तौर पर आप जैसे मुझे फर्ज करें, कोई कहे कि भाई आप ट्रक पे जाएं जरा इनको बोलें, तो मैं ऊपर जाऊंगा और ऊपर जाके कहूंगा एक दुरूद भेजें मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। ये जो दुरूद भेजेंगे ना, मुझे इनकी नब्ज पे हाथ रख के इनका टेम्परेचर चेक कर लूंगा कि भाई ये किस मूड में है। फिर मैं इनसे कहूंगा अजमत अहले बैत पर एक और दुरूद भेजे मोहम्मद व आले मोहम्मद। तो फिर मैं इनके रिप्लाई से मुझे समझ में आएगा भाई ये लोग डरे हुए हैं, ये लोग अभी होशियार हैं, ये लोग किस मूड में है। सही है, मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं, इस 20 साल में जो चेंज आया है वो ये कि पब्लिक का जो जोश है वो अब हमारे बैरोमीटर से बाहर है। ये बैरोमीटर तोड़ चुका है सारा, अब ये लोग कहीं और खड़े हैं। अब ये लोग एक सैलाब की तरह हैं। सिर्फ क्या होता है, इनके साथ धोखेबाजियां होती हैं, इनके साथ जो है वो बार्गेन्स हो जाती हैं। लेकिन अगर पब्लिक की बात करो ना, पब्लिक कहीं और है, पब्लिक कहीं और है। तो अज़ीज़ान मुहतरम, हाँ मैं ऑप्टिमिस्टिक हूं, मेरे नजदीक फंडामेंटली सब कुछ सही है। अच्छा, आप कहेंगे भाई यहाँ लीडरशिप नहीं है, यहाँ पे ये नहीं है। देखो जो नहीं है ना वो मुझे भी पता है कि नहीं है, लेकिन मुझे उस पर इत्मीनान है जो है। ये बोतल आधी भरी है या आधी खाली है, ये आधी से ज्यादा भरी हुई है, ये मुझे अपनी कौम के बारे में अच्छी तरह पता है। और अगर इसकी अवेयरनेस ऐसे ही चलती रही तो ये बाकी खाली हिस्से को भी भर लेगी, ये भर लेगी। ये कौमों के ऊपर एक स्पेल आता है। ये जो कौम इराक की कौम है ना, जब 2003 में सद्दाम हुसैन गिरा था तो जो पॉलिटिकल एनालिस्ट थे वो ये कह रहे थे इराकी कौम गुत्थम गुत्था हो जाएगी, ये एक दूसरे से लड़ेंगे। हमारा एजम्पशन काफी हद तक इस पे करीब था, जो पॉलिटिक्स लिखने वाले थे वो ये कि ये एक दूसरे से लड़ेंगे और इतना बुरे मरेंगे एक दूसरे के साथ जिसकी कोई हद नहीं है। ऐसा नहीं हुआ, किसी को वहां पे अलकायदा को लाना पड़ा उनको गुत्थम गुत्था करने के लिए, वो खुद लड़ने को तैयार नहीं थे। इसका मतलब क्या है, कौम मैच्योर हो रही है। इराकी मैच्योर नहीं थे, मैच्योर हो गए। हम भी ऐसे ही, हम लोगों की यतीमी का दौर था अल्लामा आरिफ हुसैन हुसैनी के बाद, हमारी यतीमी का दौर था। लेकिन मैं आपको गारंटी से कह रहा हूं, इस यतीम बच्चे ने पिट पिट कर अपनी मैच्योरनेस को आहिस्ता आहिस्ता हासिल करना शुरू कर लिया है। अब ये मैच्योर हो रही है। आप मुझे कहेंगे नहीं वो जगह हुई थी उसकी जो नॉन मैच्योर नेचर है वो नजर आती है, वो मैंने ही नहीं कहा कि ये जवान हो गया है, बालिग हो गया है। मैं कह रहा हूं शुरू हुआ है। तो अब आप इत्मीनान रखें, सिर्फ ये अब मैं इस बात पे आऊंगा कि आपने क्या करना है। ये तो आपकी कौम है, आपने क्या करना है। इसके ऊपर चंद जुमले अर्ज करूंगा, दुरूद भेजेगा मोहम्मद व आले मोहम्मद। देखो ब्रदर, इस वक्त चूंकि मैंने अर्ज किया कोई ऐसी रिकॉर्डिंग नहीं है ना जिसमें बहुत आदमी खुल के इस वक्त बात कर सकता है, अंदर अंदर कहीं हो रही हो तो मुझे क्या पता, लेकिन ये ऊपर तो नहीं हो रही कम से कम। तो उसमें क्या होता है कि आप ये देखिएगा कि आपसे जो लोगों की तवक्को है शायद वो सही ना हो। देखिए, एक लोगों की एक्सपेक्टेशन होती है, माजद के साथ मैं एक थोड़ा सा लुकमा डालता चाहूँ पॉलिटिकल साइंस का। पॉलिटिकल साइंस में डिस्कस किया जाता है कि पॉलिटिकल पार्टीज का रोल क्या होना चाहिए, मसलन पीपीपी का रोल क्या होना चाहिए, पीएमएल का रोल क्या होना चाहिए। तो ये कहते हैं कि भाई ये जो आवाम होती है ना, इसकी कुछ हुकूक राइट्स होते हैं इसके, और कुछ इसके ड्रीम्स होते हैं। ये जो राइट्स होते हैं वो तो सही हैं, जो ड्रीम्स होते हैं वो सही नहीं होते। लेकिन अगर ड्रीम्स को आप नेग्लेक्ट करना शुरू कर दें तो फिर ड्रीम्स का खत्म होना भी बहुत खतरनाक होता है। अगर किसी कौम के ड्रीम्स ही खत्म हो गए तो डेवलपमेंट कहां होगी फिर उसमें। तो ड्रीम्स का बाकी रहना भी अच्छा होता है। तो लेकिन क्या होता है, पॉलिटिकल पार्टी को राइट्स को लेना होता है और ड्रीम्स को रैशनलाइज करना होता है। भाई मैं पाकिस्तान में रह रहा हूं, मेरी ख्वाहिश है कि मेरा घर 120 गज का हो या 1000 गज का हो। 1000 गज का हो,
लेकिन भाई अगर सारे पाकिस्तानी फैमिलीज को हजार हजार गज का घर चाहिए तो ये पाकिस्तान में तो जगह ही नहीं है इतनी। फिर हजार गज का घर बनाने के लिए जो कंस्ट्रक्शन के लिए मटेरियल चाहिए उसके पैसे कहां से आएंगे? तो ये ड्रीम तो है लेकिन रैशनल ड्रीम नहीं है। रैशनल ड्रीम क्या होना चाहिए? मेरे सर के ऊपर साया होना चाहिए, ऐसा जिसके अंदर मैं सुकून की जिंदगी गुजार सकूं। ये जो ड्रीम्स को रैशनलाइज करने का प्रोसीजर है ये किसको करना चाहिए? पॉलिटिकल पार्टीज को। ये पॉलिटिकल पार्टीज को करना चाहिए। दुरूद भेजिएगा मोहम्मद वाले मोहम्मद। आखिरी टॉपिक क्या छेड़ रहा था मैं जब मैं यहाँ इसके ऊपर आया था? आपको क्या करना चाहिए? अच्छा, अब बाज़ औक़ात लोग ड्रीम्स बनाते हैं लेकिन वो ड्रीम्स रैशनलाइज नहीं होते, उनको रैशनैलिटी मिलनी चाहिए। लोग पाकिस्तान में आपसे एक तवक्को करेंगे, मुमकिन है कि उनकी तवक्को सही ना हो। क्यों? उन बेचारों को खुद नहीं पता कि उन्हें क्या चाहिए। वो आपसे क्या तवक्को करेंगे? वो ये कि तुम अमरीका में रह रहे हो और अमरीका में दरख्तों पर पैसे लगते हैं तो तुम तोड़ते जाओ और हमें भेजते जाओ, वो ये तवक्को करेंगे। अच्छा, ये दोनों बातें गलत हैं। पहली बात तो ये कि अमरीका में दरख्तों पर पैसे नहीं लगते, यहाँ पे मैपल लीफ होता है, यहाँ पे पैसे नहीं लगते, हम सबको पता है। दूसरी बात यह है कि किसी कौम को पैसे देने से कौम बड़ी नहीं होती, कौम पैसे देने से नहीं बनती है। अच्छा, फिर आप क्या करें? आप वो चीज लाएं जो यहां से लाने में पाकिस्तान का फायदा होगा। आप यहां से स्किल्स लाएं, यहां से आप टेक्नोलॉजी लाइए, यहां से आप डेवलपमेंट के जो SOPs हैं वो लेकर आइए, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर्स हैं वो लेकर आइए। अच्छा, अब आपके साथ एक और मुसीबत है, आप में से अक्सर लोग अमेरिका में रह ही नहीं रहे, आप लोग अपने अपने मुल्कों में ही रह रहे हैं, और वो भी इस मुश्किल के साथ कि अपने मुल्क में तो फिर 30 साल आगे चले गए, आप लोग 30 साल पहले वाले ही मुल्क में रह रहे हैं। आप लोग पास्ट में फ्रीजर में रह रहे हैं, बहुत सारे लोग आपसे मतलब ये कि यानी जनरली यानी तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये कि आप 30 साल से अमेरिका में रह रहे हैं, 25 साल से, 5 साल से, 2 साल से, 1 महीने से, लेकिन अमेरिका की टेक्नोलॉजी को आपने रिसीव नहीं किया, इसके सोशल ऑर्गेनाइजेशन को आपने स्टडी नहीं किया, इसके बिहेवियरल स्ट्रक्चर को आपने स्टडी नहीं किया। इसका मतलब ये कि जो चीज वहां के लोग आपसे मांगे पैसे की सूरत में, ये उनकी मिसअंडरस्टैंडिंग है और आप मिसअंडरस्टैंडिंग में उसका साथ दे देते हैं। जो चीज उसको मांग लेना चाहिए और वो नहीं मांग रहा है चूंकि उसको पता ही नहीं है, वो अगर मांग भी ले तो आप नहीं देंगे चूंकि आपने भी नहीं लिया यहां से। अब एक फंडामेंटल चेंज चाहिए। वो चेंज क्या चाहिए? आप यहां की वो चीजें जो पाकिस्तान में काम आ सकती हैं पहले तो इसको खुद यहां पर हासिल कर लीजिए। अब मिसाल के तौर पर मेरे सामने एक आदमी आया, क्या है, मौलाना मैंने यहाँ पे बहुत बड़ी टेक्नोलॉजी एक हासिल कर ली है। वो क्या है? वो ये है कि शटल जब मार्स पे उतरता है तो उसके लैंडिंग गियर्स कैसे होते हैं। तो भाई मैं इसका पाकिस्तान में क्या करूंगा? पाकिस्तान में कोई शटल मार्स पे नहीं उतरेगा जिसके लैंडिंग गियर्स की मुझे जरूरत पड़ जाए। मुझे ये सब नहीं चाहिए, मुझे वो चाहिए जो मेरे काम आ जाए। आपको यहां से स्ट्रक्चर, बिहेवियर, ऑर्गेनाइजेशन, स्किल्स, टेक्नोलॉजीज जो आपके काम आ सकें वो यहां से लेनी है, उसको वहां पर देना है। उसमें भी एक बात जहन में रखिएगा, वो ये कि ऐसा ना हो कि आप कल्चर का फिल्टर लगाए बगैर ले आए और बड़ी तबाही कर देंगे आप। वो हुआ ये कि सैलाब जदगान के लिए मदद आनी थी, वो रिहेबिलिटेशन के जो कमेटी थी उसमें हमारा एक बंदा भी था, अपना मोमिन भाई भी था। वो वहां से NGOs ने भेजे भाई, वो बहुत कपड़ों की लॉट भेज दी। तो मैंने कहा तुमने क्या किया? कहने का मैंने सारी लॉट जानबूझकर शिया इलाकों से दूर करवाई कि हमारी तरफ कोई ना आ जाए। मैंने कहा भाई तुमने ये काम क्यों किया? कहने का मौलाना सारी स्कर्ट और ब्लाउज। तो मैंने कहा ये कमबख्त अगर हमारे इलाके में पहुंच गई तो हमारा तो बेड़ा गर्क लग जाएगा, ये देखो तो यहां से निकालो किसी तरीके से। मुझे नहीं चाहिए भाई, आप समझ रहे हैं, अगर आपने वैल्यूज का फिल्टर नहीं लगाया तो आप बाज़ औक़ात क़ुर्बतन इलल्लाह फितना फैला देंगे। आपको बहुत होशियारी से काम करना पड़ेगा। बस पहली बात तो यह कि आप अमेरिका से वो लें जो ले लेना चाहिए। इस बेतुकी बात पे वक्त नहीं लगाइएगा कि सिर्फ पैसा लेना है यहां से। अच्छा, एक और बात भी आप सोच लीजिए, मुझे बाज़ औक़ात ये बात कहते हुए अजीब सा लगता है लेकिन मैं बाहर अर्ज करने पर मजबूर हूं।
ज्यादातर यहाँ पे रहने वाले लोग कोई बहुत बड़ी फाइनेंशियल हालत में नहीं रह रहे। अगर ना कहूं हैंड टू माउथ तो बिलाकर हैंड्स को मीट कर रहे हैं, इतना दे भी नहीं पाएंगे। हुआ क्या? मसलन मैं आपकी खिदमत में आज करूं, जो ज्यादातर लोग जॉब कर रहे हैं उनके पास रिसोर्सेज नहीं है, क्या देंगे वहां पे? वो क्या दे सकते हैं बेचारे? वो बेचारे $100 $200 $300 निकाल देंगे महीने के, उनके लिए छक्का लग जाएगा। और ये वो अगर आप बिजनेस के हिसाब से देखें, काम के हिसाब से देखें, कुछ भी नहीं है फिर ये। और मैं आपकी खिदमत में अर्ज करता चलूं, इस अजीमुशान मुल्क से जो पैसा शहीद फाउंडेशन के नाम ऑफिशियली जा रहा है वो नाकाबिले बयान है, नाकाबिले बयान है। इतना कम है, कई गुना ज्यादा यूके से जा रहा है, कई गुना ज्यादा। आप कर क्या रहे हैं भाई फिर? अच्छा, वो क्यों ये मुसीबत में मुबतला है? मुसीबत में इसलिए मुबतला है कि भाई ज्यादातर लोग जॉब कर रहे हैं, वो इस खुशी में जिंदगी गुजार रहे हैं कि हम अमेरिका में जिंदगी गुजार रहे हैं, वो इस खुशी में जिंदगी गुजार रहे हैं। आप यकीन फरमाइए, पाकिस्तान के अंदर नामनी है, लाइट जाती है, सारे मसाले तो सारे हमें पता है ना। मैं भी तो वहीं रह रहा हूं और मैं दूसरे मुल्कों में भी आता जाता रहता हूं, तो मेरा रिकॉर्ड आपके पास कुछ होगा कहीं ना कहीं। तो ये इन तमाम को देखने के बाद मैं कह रहा हूं कि बहुत सारे लोग जो पाकिस्तान से बाहर रह रहे हैं सिर्फ एक इमेजिनरी लग्जरी में है कि हम पाकिस्तान से बाहर रह रहे हैं, अदरवाइज वो कोई बहुत अच्छी जगह पे नहीं रह रहे, ना वो कोई अपने फ्यूचर के लिए कोई बहुत बड़ा कारनामा कर रहा है, तो वो कहां से हेल्प आउट करेंगे फिर? और इसके मुकाबले में जो पाकिस्तान के अंदर रहने वाला खोखा लगा के कमाता है वो इससे ज्यादा हो जाता है, क्योंकि खोखा फिर एक बिजनेस होता है। तो आप इस बातों को समझने की कोशिश कीजिए। ये जो आप और मेरे जहन, मेरे और आपके जहन में ये ख्वाब आ रहा है ना कि मैं 10-10 भी देता रहूं, 20-20, 50-50, ये बहुत बड़ा हो जाता है, नहीं ऐसा नहीं होता है। या तो आप बिजनेसेस में आइए, तो आप वाकई में ढंग से कुछ कमाइए। फिर मैं एक और बात भी कहूंगा, पैसा मत भेजें, इंस्टीट्यूट बनाए, इंस्टीट्यूट बनाओ। मसलन जैसे अभी बात हुई एजुकेशन के ऊपर, इंस्टीट्यूट बनाए, मसलन इंडस्ट्रीज लगा दीजिए, कोई इंस्टीट्यूट बनाओ, कोई लेगेसी हो आपकी। भाई आपने क्या किया, आपने कहा भाई फ्लड आया, लोगों यतीम मस्किनों की बेचारों की मदद के लिए चंदा कर लो। चलो जी चंदा कर लिया, चंदा कर लिया, $15,000-$20,000 जमा हुए, वो आपने वहां पे भेज दिया। अच्छा, ये 20 लाख रुपए होते हैं, एक घर नहीं बनता 20 लाख रुपए में, क्या किया? अच्छा, आपने अपना दिल मुतमइन कर लिया कि हमने $15,000 भेजे। अरे हम जैसों को पता है $15,000 की क्या वैल्यू यार, वहां पर छोटा सा बिजनेस मैन है, वो इससे ज्यादा देता है हमें, कहां सोच रहे हैं आप? तो आपने अगर वाकई में कोई काम करना है भाई, को इंस्टीट्यूट बनाओ वहां पर, उसको जाके पैसा पूरा शाह नजफ मिलकर एक इंस्टीट्यूट बना ले, उसको यहां से सपोर्ट करें। सपोर्ट क्या करें, सिर्फ पैसा नहीं भेजे, उसकी टेक्नोलॉजीज को देखे, उसके इंस्टीट्यूशन स्ट्रक्चर को देखे। अच्छा, वो खुद यहाँ पर नहीं सीखा तो वहां क्या भेजे? मुसीबत तो सारी ये है ना कि भाई जो चीज उनको चाहिए है वो आपके पास भी नहीं है, यहाँ पर आपने भी यहाँ रहते यहाँ से जो ऑर्गेनाइजेशन आपको मिल जानी चाहिए थी वो नहीं आई आपके पास। तो अब आप ये $10-$20-$50 की चंदे जमा जमा कर करके अब ऐसा ना हो कि वो भी आपके अब अच्छा ठीक है कल से वो भी नहीं जाओ, मेरा तो कुछ नहीं बिगड़ेगा बेचारे, पता नहीं वहाँ पे कुछ लोग गालियाँ मुझे दे लेंगे तुमने जाके कोई कारनामा कर दिया, लोग जो दे रहे थे वो भी नहीं देते। लेकिन मैं आपसे कह रहा हूँ बंदगाने खुदा आपके पास इससे ज़्यादा होना चाहिए, इससे आगे सोचिए, इससे आगे की प्लानिंग दीजिए। सबसे बड़ा मतलब कि प्लानिंग करना, मेरा अपना ख्याल है मसल आप जैसे पूरा इदारा है, ये पूरा इदारा इदारों को अडॉप्ट करेगा, इदारे बना, तो इस तरह के कुछ कामों की तरफ जाइए, आपकी प्रोडक्टिविटी आपको एक टैंजिबल चीज मिलेगी। बार बार बहुत मौलाना साहब ने क्या इनका सवाल कि वो को पांच काम बन ऐसा कोई और सवाल करते हैं दुरुद हम मनवा लेंगे।
देखिए मैं पहले तो इनकी बात में बहुत खुशी लगा क्योंकि इसी मौला ने 11 हिजरा तक अल्लाह के रसूल की वफात पर जंगों में शिरकत की। जंगें कोई शेड्यूल के हिसाब से नहीं लड़ी जाती थी, ऐसी एक्सीडेंटली शुरू हो जाती थी। किसी भी टाइम पर एक अनाउंसमेंट हुआ भाई सब लोग जाओ जंग के ऊपर, तो जिसकी खेती थी वो खेती रह जाती थी, जिसके जानवर थे वो जानवर रह जाते थे, सबको भी जाना पड़ जाता था। मौला ने उनकी इकोनॉमिक एक्टिविटी इस 11 साल के अंदर तकरीबन नहीं की, और ये वो वक्त था जहाँ पे कभी कभी जंग से वापस आते थे तो उनको बागों में काम करने पड़ जाते। लेकिन 11 साल के बाद गज़ब की खिलाफत हुई और मौला को जंगों पर शिरकत की पाबंदी लगी। मौला के पास एक दौर आया तकरीबन आइसोलेशन का, जब उनको आइसोलेट कर दिया गया। इस मौके पर मौला ने अपनी इकोनॉमिक एक्टिविटी शुरू की। इकोनॉमिक एक्टिविटी कहते मैंने मौला के काम में एक बात की जो पूरी दुनिया आप जानती है अब 10 साल की बात, वो क्या? वैल्यू एडिशन। मिसाल के तौर पर बहुत सादा सी मिसाल नहीं बलागत की तर्जुमे में अल्लामा मुफ्ती जाफर खान साहब अल्लाह ने तहरीर की, वो किस तरीके से वो एक मौला एक दफ़ा जमीन को जा रहे थे अपने जो उनको खैबर के बाद मिली थी, तो वहाँ पे एक और आदमी था वो इसी इलाके से वापस आ रहा था और बड़ा सर यूं ही झटकता हुआ बेचारा पछता रहा वहाँ से। तो इमाम ने उसको देखा, कहा भी क्या मामला तुम्हारे साथ, क्या मेरा मुझे कैसी जमीन मिल गई है इसमें कुछ नहीं उठता। इमाम ने कहा क्या मुश्किल है, क्या मेरा इतनी हवा चलती है यहाँ पर, अब जाहिर है वो फसल खेती हवा अगर बहुत तेज चल रही तो फसल नहीं होती, पौधा टेढ़ा हो जाता है, उसकी रूट्स टेढ़ी हो जाती हैं, फिर उसको सन लाइट सही नहीं मिलती तो बर्बाद हो जाता है वो। तो इमाम ने कहा कि अच्छा कितने में बेचते हो, कितने में बेचते हो? तो उसने कहा कि भाई जब खैबर में मिली थी तो ये 8,000 दिरहम पे मिली थी, उतने में ही बेचता हूँ, यानी गोया मेरी जान छोड़ो भाई ये। इमाम ने कहा लाओ मैं लेता हूँ। इमाम ने ज़मीन दे दी। अच्छा अब इमाम ने ज़मीन देके क्या किया, इमाम ने फसल नहीं लगाई, इमाम ने उसके ऊपर नखलिस्तान लगाया, खजूर का दरख्त। का दरख्त तो हवा से हिलता नहीं, वो तो बहुत मामले का। खजूर का दरख्त एक एकड़ में 110 लगते हैं। इस वक्त भी खैरपुर वगैरह में आप चले जाइए, हमारा खैरपुर ना एक ही जैसे हैं, उनका कुर्ता लंबा है हमारा कुर्ता छोटा है। हमारा उनका बस एक ही फर्क है, उनका कुर्ता लंबा है हमारा कुर्ता छोटा है। बाकी एक एकड़ में 110 दरख्त लगते हैं, और ये आप 110 दरख्त लगा दीजिए 2 साल में ये फल देने के नजदीक आ जाते हैं। उसके बाद ये एक दरख्त आप 1,000 रुपए के लेकर ठेके पे देते हैं तो 1 एकड़ से आपको 1,10,000 रुपए मिल जाएंगे। जो आदमी ठेके पे लेगा ना वही दरख्त का ख्याल रखेगा, और फिर जो नीचे की जमीन बची हुई होती है दरख्त के नीचे की, वो जमीन आपकी है, उस पर आप चारा लगा लीजिए, उसके ऊपर केला लगा लीजिए, उसके ऊपर कुछ और लगा लीजिए, आम का बाग लगा लीजिए, क्योंकि सनलाइट उसको मिलती रहेगी। फिर तो बड़ी जबरदस्त फसल होती है खजूर की दरख्त अगर सही लग जाए। तो इमाम ने कहा कि चलो लाओ मुझे दो, उन्होंने लगा दिया। अब इसी तरह इमाम ने नखलिस्तान लगाया, फिर एक और काम क्या किया, उन्होंने देखा कि अंडरग्राउंड वाटर कहाँ पर, टनल खोद के पानी को वहाँ से वहाँ पहुँचा, इसको हम लोग बलूचिस्तान के अंदर खनाब कहते हैं। इमाम ने इसको किया तो मैंने इमाम के काम में देखा हमेशा वैल्यू एडिशन की। उन्होंने कोई मदीने का पहले से बना हुआ एम्पायर स्टेट नहीं खरीदा, पहले से बनी हुई बिल्डिंग खरीदी नहीं, कोई काम नहीं, सारी बंजर जमीन आबाद की और जो नहीं था उसको वैल्यू दी। इमाम ने इतना किया उसके बाद प्रॉपर्टीज को लिस्ट किया जो इमाम की शहादत से पहले उनके पास मौजूद थी, सब उन्होंने मुसलमानों को बख्श। पहली बात ये सिखाया कि गुर्बत में परेशान नहीं होना, अपना काम करो। दूसरी बात ये सिखाई कि मेन प्रायोरिटी अगर तुम्हारा दीन है तो सही है, और अगर नहीं है तो जाओ पैसा कमाओ, और पैसा कमाने के लिए चीटिंग मत करो, वैल्यू एडिशन करो, इनोवेशन लेकर आओ। हम किसी निस्बतन दूर जगह के ऊपर जाकर फ्यूचर को देखते हुए कुछ प्लानिंग कर लें। अच्छा हम ये सोचते हैं यार वहां तक कौन जाएगा, वहां तक कौन जाएगा, ये सब होगा, तो भाई ये तो ऐसे तो होता ही नहीं। दुनिया के अंदर हमेशा प्लानिंग यही की जाती है।
तो जो हम लोगों के साथ मुश्किल है ना वो इस टाइप की है। अब मैं आपने खोजों की मिसाल दी कि भाई खोजों का तो जीन में जैसे लगता है कि उनके बिजनेस पड़ा हुआ है। मतलब खोजों की एक कॉमन प्रैक्टिस मैंने देखी है, बिजनेस करता रहेगा और लाइफ के स्टाइल को चेंज नहीं करेगा। अच्छा, हम लोगों के साथ प्रॉब्लम क्या है, अभी चार पैसे आए नहीं और आठ पैसे का खर्चा कर दिया, हमारे साथ प्रॉब्लम हमें वैल्यू एडिशन नहीं आती। नंबर एक, हमें कैपिटल बनाना नहीं आता, कैपिटल बनाना नहीं आता। और तीसरी एक बहुत बड़ी गलती है जो हमें नहीं आती, कैपिटल की जगह आप एसेट ले लीजिए, एसेट बनाना नहीं आता हमें, वैल्यू एडिशन नहीं आती। एसेट नहीं बना, एसेट किसे कहते हैं, एसेट वो चीज होती है जिससे आप मजीद काम नहीं करते, वो आपको कुछ देता रहता है और ग्रोथ भी करता है। आपकी गाड़ी आपका एसेट नहीं है क्योंकि डिप्रिसिएशन हो रही है इसकी। आपकी प्रॉपर्टी अगर उस बिल्डिंग की कीमत कम हो रही है, लेकिन आपकी वो प्रॉपर्टी जिसकी कीमत बढ़ रही है और शायद आपको रेंट से भी कुछ मिल रहा हो, ये आपका एसेट है। स्टॉक में आपका वो शेयर जो अपनी वैल्यू को बढ़ा रहा है और कुछ रिटर्न भी दे रहा है। आपको पैसा चाहिए ना तो आपको पैसा देना होता है। अल्लाह देते हुए हाथ को पीछे से बहुत देता है, हमें देने की आदत नहीं है। ये जितने पैसा कमाने वाले होते हैं ये दे दे कर लेते हैं, हमें ये फॉर्मूला नहीं आता। हम समझते हैं रोक रोक कर मिलता है, नहीं, रोकने से नहीं मिलता है, देने से मिलता है। ये हमें फॉर्मूला नहीं पता, तो हम ये समझते हैं कंजूसी से दौलत आती है। कंजूसी से नहीं आती, फयाजी से आती है, लेकिन बेअकल फयाजी से नहीं आती, अकलमंदी के साथ फयाजी करो फिर आती है। तो हमारी इक्वेशन ही खराब हो गई है। बस आप तीन बातें देख लीजिएगा, नंबर एक, वैल्यू एडिशन करते रहे। अच्छा, अब वैल्यू एडिशन किसे कहते हैं, सबसे बड़ा वैल्यू एडिशन के लिए भी तो आपको पैसा चाहिए। नहीं, वैल्यू एडिशन के लिए दिमाग चाहिए, वैल्यू एडिशन के लिए दिमाग चाहिए। वो कैसे भाई, 24 घंटे में आप इतने घंटे जॉब पर हैं, इतने घंटे आपने सोना है, इतने घंटे आपने खाना है, एक घंटा फारिग है, इस एक घंटे में वैल्यू क्रिएट करो, वैल्यू क्रिएट करो। इसमें किस में वैल्यू क्रिएट करूं, अपने अंदर वैल्यू क्रिएट करो, अपने आप को स्किलफुल करो। जमीन का छोटा सा एक टुकड़ा पड़ा है, इसमें वैल्यू ऐड करो। लकड़ी का एक टुकड़ा पड़ा है, इसमें कोई वैल्यू ऐड कर सकते हो, वैल्यू एडिशन, मेहनत करो इसके ऊपर। आप वैल्यू ऐड कैसे कर सकते हैं, रिसोर्स आपकी, आपका टाइम हो और आपका अकल हो। कोई ये ना कहे मैं पैसे से वैल्यू ऐड करूंगा तो पैसा आएगा ही नहीं, तो वैल्यू ऐड नहीं करोगे कभी। निल से वैल्यू एडिशन होती है, लॉजिक से होती है, आपकी आपकी विल पावर से वैल्यू एडिशन होती है। मैं आपको नहीं कहना चाह रहा, मैं अच्छी मिसाल नहीं हूं देने के लिए, लेकिन मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं, जिस दिन मेरा पहला बेटा पैदा हुआ था, मैं उसको 4:30 बजे घर लेके आया था और 5 बजे कंप्यूटर का एग्जाम देने के लिए घर से बाहर चला गया था। क्यों, मुझे पता था कि मैंने अगर उस टाइम में अपने अंदर वैल्यू एडिशन नहीं की तो मैं अपनी कौम के काम नहीं आ सकूंगा। ये मैं आपको 1990-91 की बात बता रहा हूं। 1990-91 के अंदर मैं कंप्यूटर कोर्सेज कर रहा था। क्यों, मुझे पता था कि अगर एक मौलवी को अपने माशरे के अंदर इफेक्टिवली काम करना है तो उसे कंप्यूटर्स की स्किल्स आनी चाहिए। ये आज से 25 साल पहले की बात है। अगर आप वैल्यू एडिशन नहीं कर रहे हैं, आप अपने ऊपर जुल्म कर रहे हैं। ये हमारी प्रॉब्लम्स है, आप इसको एड्रेस कीजिए। आपकी कॉम को इफेक्टिव होना चाहिए, आपकी कौम को रिसोर्सफुल होना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, खुदा ने उतारने को तखीर खल्क किया, इसको फुल ऑफ रिसोर्सेज खल्क किया। और फिर जिसके जिसको अमीरुल मोमिनीन का सहारा हो वो क्यों पीछे खड़ा है, वो क्यों पीछे खड़ा है। तो जो काम भी करें, एक और जुमला आपकी खिदमत में अर्ज करूं, बुरा नहीं मानिएगा, आप उन्होंने तहम्मुल से सुना है, जो काम करें अच्छे तरीके से करें। देखिए मैं ऐसी बात अर्ज कर रहा हूं, ये जो 3 बोतलें रखी है ना, आप इसको पता नहीं कितने तरीकों से रख सकते हैं।
आपको ये देखना पड़ेगा कि अच्छा तरीका कौन सा होगा, आपको ये देखना पड़ेगा। जो काम कर रहे हैं ना, अच्छे तरीके से करें। एक एक चीज आपके स्टाइल को रिफ्लेक्ट करती है, एक एक चीज जो यहां पर पड़ी है। और मैं आपको बताया, मैं तो सैकड़ों सेंटर्स में जा चुका हूं, मस्जिदों में, सेंटर्स में, तो मैं जैसे ही सेंटर के अंदर एंटर होने लग जाता हूं, मुझे समझ में आ जाता है कि भाई ये सेंटर कहां पहुंचने वाला है, इस सेंटर के अंदर कितनी चीजें अनअटेंडेड पड़ी हैं। इसका मतलब ये है कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर इनके प्रॉब्लम आ गई है, कितनी अटेंडेड पड़ी हुई है, कितनी लॉजिकल पड़ी है, किसी की कोई लॉजिक नहीं है इसके यहां पड़े होने की, इसका मतलब मामला खराब हो गया। सही, इस तरह से आप अपने ऊपर मेहनत कीजिए, फिर आप इसको इसका नतीजा ले रहे हैं। जी फरमाइएगा। एग्जैक्टली, बिल्कुल। मैं आपकी देखिए स्टार्टिंग में पॉइंट में मैंने क्या अर्ज किया था, वो कि कौम के कुछ ड्रीम्स होते हैं जिसको रैशनलाइज आपने करना होता है। मिसाल के तौर पर मेरे पास कोई बंदा आएगा और मुझसे कहेगा मौलाना मुझे इतना चंदा दे दें, अगर आपने दे दिया ना तो मेरा ये काम हो जाएगा। मैं कहता हूँ अच्छा, तो इसके जरा डायनेमिक्स मुझे बताओ, तुम्हें क्यों चाहिए। तुम फौरन मुझे समझ में आ जाता है असल ये पैसे का क्या बेड़ा गर्क मारने वाला है, इसका फायदा होगा भी या नहीं होगा। तो मैं उससे कहता हूँ ठीक है मैं दे दूंगा, लेकिन पहले ये करके दिखाओ, पहले ये करके दिखाओ, ताकि मुझे ये कंफर्म हो जाए कि भाई इसके जो डायनेमिक्स हैं वो सही हुए हैं या नहीं हुए। मिसाल के तौर पर मैं आपसे खिदमत प्रयास करूंगा, बस एक आदमी आपके पास आया और कह रहा है कि मुझे कुआं खोदने के लिए इतने पैसे चाहिए, मैं आपसे कहूंगा बजाय कुआं खोदने के पैसे देने के जरा सा आप जाके सोचना कुआं खोदने की लेटेस्ट टेक्नोलॉजी जो इसके काम आ सके, तो वो टेक्नोलॉजी जो इसके किसी काम नहीं आ सकती, ट्रांसफर भी नहीं होगी, वो जो इसके काम आ सके वो कौन सी हो सकती है, बजाय पैसे की टेक्नोलॉजी पकड़ाओ इसे। देखो कुछ इनोवेशन लाओ ना, ये आपके पैसे जाया कर सकता है, इसको पता ही नहीं होगा बेचारे को किसने करना क्या है। आप तो यहां बैठे हो, आप जाके देखो कि भाई क्या हो सकता है इससे, उसके ऊपर मेहनत करो। अब यकीन फरमाइए, मैं बाज़ औक़ात इतना अफसोस मुझे होता रहता है कि इतनी यूजफुल टेक्नोलॉजीज यहां पर हैं, कुछ ऐसी फजूल टेक्नोलॉजीज यहां पर हैं जिसका हमारे मुल्क में कोई सर पैर है ही नहीं, असल उसका कोई हमारे मुल्क में यूटिलाइजेशन नहीं है, लेकिन कुछ इतनी जबरदस्त टेक्नोलॉजीज यहां पर हैं जिसका हमारे मुल्क में बहुत ज्यादा यूटिलाइजेशन है। अच्छा, एक तो हमारे और इनके मुल्क में एनवायरनमेंट का फर्क जो है वो थोड़ा है, तो हमें देखना पड़ेगा इनकी किस स्टेट के एनवायरनमेंट से हमारा एनवायरनमेंट मैच कर रहा है, उसकी टेक्नोलॉजी शायद हमारे काम आ जाए। मिसाल के तौर पर फर्ज करें आप थर के डेजर्ट में खड़े और आप टेक्नोलॉजी न्यूयॉर्क की ले गए, क्या मैच है ये, न्यूयॉर्क का वेदर वो थर का वेदर, तो सोचो सब कोई असम मुताबिकत बन रही है। करना अगर थर में कोई काम करना जाके देखो टेक्सस वाले क्या कर रहे हैं, उसकी शायद कोई चीज हमारे काम आ जाए, वो निवाडा कौन सा आपका स्टेट है उसकी शायद कोई चीज काम आ जाए आपके। तो आप थोड़ा सा मैच करो कि भाई मिसाल के तौर पर हमारे पास सनलाइट है, प्लेंटी ऑफ सनलाइट, इस सनलाइट के ऊपर फोटोवोल्टेक सेल ने ज्यादा अच्छा काम करना है या सोलर थर्मल ने ज्यादा अच्छा काम करना है, आप इसको देखिए। अब आप पकड़ के फोटोवोल्टेक को लेके बैठ गए, अब मैं फोटोवोल्टेक ही लाना है, अरे भाई शायद वहां की हीट ज्यादा काम आ रही हो सनलाइट के मुकाबले में, तो शायद सोलर थर्मल ज्यादा काम आएगा आपके। तो आप इस तरह से देखिए, या मिसाल के तौर पर आपके पास जियो थर्मल है, तो मुमकिन है थर के डेजर्ट में जियो थर्मल ज्यादा काम आ जाए आपके। अब इनको डिस्टिंग्विश करें आप। अब ये तीनों सॉल्यूशंस एनर्जी के हैं, फोटोवोल्टेक, सोलर थर्मल, जियो थर्मल, इनमें से कौन सा आपके काम ज्यादा आएगा। तो अज़ीज़ान मोहतरम, इस तरह थोड़ी सी मेहनत करें ताकि आप एक अच्छा रिजल्ट अपने कौम को दे सकें, और उसके बाद फिर यहाँ पे सब कुछ अवेलेबल है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, यहाँ ए टू ज़ेड सब कुछ अवेलेबल हो जाता है, या अगर अवेलेबल नहीं भी होता ना तो यहाँ रिपोर्ट आ जाती है कि दुनिया के उस खत्ते में ये चीज़ अवेलेबल है। तो मुमकिन है पाकिस्तान को कोई ऐसी चीज चाहिए हो जो इस वक्त चाइना के किसी विलेज के अंदर टेस्ट हो रही होगी, आपको रिपोर्ट मिल जाएगी यहाँ पे, उसको पकड़े जाकर ट्रेस करें, उसको लेकर आए पाकिस्तान के अंदर। तो ये सिंपल पैसे देने से मसला हल नहीं होगा, थोड़ा सा ब्रेनस्टॉर्मिंग करनी पड़ेगी, थोड़ा सा काम करना पड़ेगा इसमें। अब मिसाल के तौर पर पाकिस्तान में कुछ गैप्स हैं, इंस्टीट्यूशनल गैप्स, वो कोई इंस्टीट्यूशन गैप्स को फिल नहीं कर रहा है।
मिसाल के तौर पर आपके पास शिया इदारे पाकिस्तान में मांगने वाले कितने हैं? हर इदारे ही मांगता फिर रहा है, सही। इतने ढेर सारे मांगते हुए इदारों के अंदर रिपोर्टिंग क्या स्टैंडर्ड क्या है? तकरीबन निल है, इनकी रिपोर्ट किसी भी स्टैंडर्ड के ऊपर पूरी नहीं होती। क्या हमारे पास कोई ऐसा शिया इदारे की स्पेस, कोई वैक्यूम नहीं है जो यही काम करे कि मांगते हुए इदारों को ये बताए कि भाई रिपोर्टिंग कैसे करनी है तुमने? वो डोनर्स और लेने वालों के दरमियान ब्रिज बन जाए, फिलैंथ्रोपिस्ट के तौर पे वहां बीच में खड़ा हो और वो फिलैंथ्रोपिस्ट से कहे कि तुमने इसको देना है तो मैं तुम्हें बताता हूं किसको देना और उसकी रिपोर्ट कैसे आनी है वहां से। वो इंश्योर करे कि आपका पैसा वहां पे सही यूटिलाइज होगा, वो लोग रिपोर्टिंग सही करेंगे, सारे स्टैंडर्ड्स बनाए और वो आपके और उनके दरमियान ब्रिज बन जाए। एक नीड है यहां पर इसकी, इसे कौन फिल करेगा? आप समझ लो डेरा एल आईआर का रहने वाला फिल करेगा इसे? नहीं, इसको यहां पे किसी आदमी ने फिल करना है। तो ब्रदरान मोहतरम, थोड़ा सा अपने आप को ऊपर लाइए, थोड़ा सा डेप्थ में जाके सोचें इन चीजों को, तब आप पाकिस्तान की प्रॉब्लम्स को ज्यादा अच्छे तरीके से एड्रेस कर सकते हैं। भाई देखो, मैं एक बात सोचता हूँ, आपने एहसास कर लिया ना कि नहीं है, यही बना लो। वो तो देखो वर्ल्ड फेडरेशन, शाह नजफ सब कर रहे हैं। देखिए अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, शायद ही कोई इदारा पाकिस्तान से बाहर ऐसा हो जिसको पाकिस्तान से हमदर्दी ना हो। सारे शिया इदारों को हमदर्दी, वो कुछ ना कुछ करते हैं, लेकिन सवाल ये कि जो कुछ वो कर रहे हैं क्या वो कुछ हो रहा है जो हो जाना चाहिए था? नहीं, ये गैप्स बाकी हैं, बहुत सारे गैप्स बाकी हैं। अच्छा, मामूलन इदारों का जो तरीक़ेकार है वो ये कि वो पेन नहीं लेना चाहते, पेन नहीं लेना चाहते, वो हेडेक इसको नहीं लेना चाहते। देखिए अब मैं एक मिसाल आपकी खिदमत में अर्ज करूँ, दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद। हमने तकरीबन 8 साल पहले गिलगित को विजिट किया पहली दफा जिंदगी में, किन सर्कमस्टांसिस में किया, कैसे किया उसको छोड़ दीजिए। वहां पे गए, वहां पे तकरीबन 5 दिन लगाए, तकरीबन 20 प्रोजेक्ट हमने आइडेंटिफाई किए कि भाई ये 20 प्रोजेक्ट हैं जिनके ऊपर काम शायद होना चाहिए। उसके बाद कराची वापस आए, फिर देखा भाई ये 20 तो बस का नहीं है, ऐसा है कि एक ले लो उसे शुरू कर लो। उसके बाद बहुत ज़्यादा मगजमारी करने के बाद एक प्रोजेक्ट समझ में आया, वो ये कि अगर कोई मरते हुए को बचा ले तो ये सबसे अहम है, मरते को बचाना ही सबसे अहम है, और बच्चे को अगर कोई सही संभाल ले तो ये बहुत अहम है। तो ये समझ में आया, तो हमने कहा कि भाई ऐसा है कि मैटरनिटी और चाइल्ड हेल्थ के ऊपर हम एक इंस्टीट्यूट खोल देते हैं। अच्छा, पूरे गिलगित बल्तिस्तान के अंदर लाखों की आबादी हमारी है, कोई नर्सिंग स्कूल नहीं है, कोई नर्सिंग, एक भी नर्सिंग स्कूल नहीं है। अब आप सोचिए किसी इलाके में नर्स ही नहीं बन रही तो बच्चे वहां पे क्या होंगे, औरतों को कौन संभाल रहा होगा? ओ माय लॉर्ड, क्या कंडीशन। अच्छा, गवर्नमेंट का एक नर्सिंग स्कूल था, वो बंद हो गया क्योंकि किसी ने वहां पर रुकना ही नहीं था। हमने कहा अच्छा भाई ठीक है, ऐसा करते हैं कि अब पाकिस्तान कराची आए, वहाँ पर एक मजलिस के अंदर दर्द दिल बयान किया कि भाई गिलगित में ये हो रहा है, वो हो रहा है। एक खातून ने रब्ता किया, उन्होंने कहा कि मैं हेड नर्स हूँ हेड नर्स हूँ हमदर्द यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल की, और मैं वहाँ पर जाके विजिट करूँगी और मैं आपको बताऊँगी आपको करना क्या चाहिए। मैंने कहा ये ऐसी जज्बाती हो गई है। फिर उन्होंने दूसरी दफ़ा किया, तीसरी दफ़ा किया, तो मुझे भी शर्म आई, मैंने कहा अच्छा मैं आपको भेजता हूँ। मैंने उनको भेज दिया, वो गई वहाँ पर, पता नहीं किन किन इदारों को विजिट किया, उन्होंने ये किया वो किया, 5 दिन वो भी ठहर के आ गई, वापस आई कि नहीं मुझे आपसे मिलना है। मैंने कहा मिल लेते हैं, मिल लिए। उन्होंने जनाब एक मोटी सी थप्पी बनाई रिपोर्ट, वो पता नहीं किसी इदारे की रिपोर्ट निकाल के ले आई, उसका मिलाया, ये किया वो किया, एक मोटी सी रिपोर्ट बनाई, और उस रिपोर्ट में जनाब उन्होंने 15 साल का एक प्रोग्राम बना के मुझे पकड़ा। मैं कहा भैया मैं गरीब आदमी, क्या आपने कर दिया? अब एक कहने कि भाई इसका पहला, मैंने कहा अच्छा ऐसा है, ये 15 साल का प्रोग्राम है, मुझे हाथ में पकड़ा दिया। अब मैं खुद बेचारा, मैंने कहा भाई क्या होगा, यानी भाई इसका पहला प्रोग्राम, मैंने कहा अच्छा प्रोग्राम का पहला हिस्सा, यानी पहला हिस्सा ये है कि गिलगित से जो लड़कियां मैं इंतखाब करूंगी उनको मैं कराची नर्सिंग स्कूल के अंदर, वो 10 महीने यहाँ ट्रेनिंग लेंगी, जब वो ट्रेन नर्स हो जाएंगी तो मैं पाकिस्तान
छोड़ के वहाँ शिफ्ट हो जाऊँ, मैं वहाँ शिफ्ट हो जाऊँगी, फिर मैं वहाँ पर एक मैटरनिटी हॉस्पिटल खोलूँगी, क्लिनिक खोलूँगी और वो बच्चियाँ मेरे साथ काम करेंगी। मैंने दिल में सोचा कि अगर दो बच्चियाँ आकर यहाँ ट्रेनिंग लेके चली गई काम, तो मैंने कहा बिस्मिल्ला, तो कहने कि ऐसा है कि ये जो पहला स्टेज है बहुत पहले की बात है, और वापस जाएंगी इसका खर्चा कितना है? कहने इसका खर्चा 80,000 रुपए। अब मैं खुद जॉब कर रहा था, मेरे पैसे ही नहीं थे। मैंने कहा अच्छा भाई ठीक है, तो ऐसा करते हैं कि मैं आपको यानी 8,000 रुपए महीना देना है। कहने मौलाना अगर 50% हाथ में नहीं रखे ना तो मैं बच्चों को नहीं बुलाऊंगी। वो डर गई बेचारी कि ये मुझे 8,000 रुपए महीना कह रहे हैं, इसका मतलब अगले महीने देंगे ही नहीं फिर ये। तो कहने मौलाना अगर 40,000 रुपए नहीं रखे ना तो मैं बच्चों को नहीं बुलाऊंगी, मैं रिस्क नहीं लूंगी कि वो मेरे घर पर पड़ी रहे। फिर अब मैंने कहा अल्लाह ही मालिक, शुरू करें। पहला फेज शुरू कर लिया और जैसे जैसे 10 महीने कंप्लीट होने की तरफ जा रहे थे मेरी जान निकल रही थी कि अगर ये वहां चली गई अपनी जॉब छोड़ के तो ये जो जॉब कर रही थी वो 8-9 साल पहले 70-80,000 रुपए ले रही थी महीने के। 250 नर्सों की हेड थी, मास्टर्स उन्होंने अमरीका से किया हुआ था। तो मैंने कहा भैया मैं इनको कहाँ पालता फिरूंगा। इस दौरान में मैं कहीं दुबई गया, वहाँ पे कोई दोस्त था वो मिला, उसको एक और दोस्त को लेकर आया, कहने का कि आप इनसे मिलें, इनसे बात करें। अब मुझे तो समझ में नहीं आ रही थी मैं कैसे बात करूं। पर उसने पूछा भाई क्या हुआ, मैंने कहा भाई इस तरह का एक मामला, ये खातून तैयार हैं और गिलगित में ये मसाइल हैं। तो किस्सा मुख्तसर उसने कहा चलो मैं आपकी हेल्प करता हूँ, आप उससे को फॉलो करें। तो अब हमने उनको वहाँ पर भेज दिया, उन्होंने शुरू कर दिया। अब मैं बिल्कुल कट शॉर्ट करता हूँ, इस वक्त हम वहाँ पर $1.4 मिलियन खर्च कर चुके हैं। $700,000 का हॉस्पिटल बना, इक्विपमेंट अलहदा। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कई साल से पूरे नॉर्दर्न एरियाज का वन एंड ओनली नर्सिंग स्कूल हमारा है, पाकिस्तान नर्सिंग कॉलेज एक्रेडिटेड है, हमारे यहाँ सेंटर्स पढ़ते हैं, हम ही लोग डिग्रीज देते हैं। वाहिद एक जगह है जहां पर शियों ने दूसरी कम्युनिटीज को मेडिकल साइंसेज में बीट किया है, समझ रहे हैं आप? ये काम ऐसे होने हैं, आपको हिम्मत पकड़नी पड़ेगी। और अगर आप इस तरह से नहीं लेके चलेंगे, अब मैं इसके पीछे जो डिसअपॉइंटमेंट्स मुझे दूसरे इदारों ने दिया है वो मैं नहीं बोलना चाहूंगा कि मैं किस किस तरह अपना प्रोजेक्ट बनाने के बाद एक एक इदारे के पास गया कि देखो मैं मौलवी हूं, मेरा मेडिकल साइंस से कोई ताल्लुक नहीं है, ये तुम लोगों का प्रोजेक्ट है, इस प्रोजेक्ट को करो। किस किस से अप्रोच किया, क्या क्या किया और कुछ नहीं होके दिया। अब मुझे कहने की जरूरत नहीं, जाहिर है उनकी अपनी प्रायोरिटीज थी, मैं उनको बदनाम नहीं करना चाह रहा ना मैं उनके कह रहा हूँ उन्होंने कोई गलत काम किया, हर एक की अपनी प्रायोरिटीज होती, किसी ने उसको हैंडल नहीं किया। लेकिन बहरहाल कसमा पुरसी के आलम में काम किया जा सकता है, काम किया जा सकता है। इस वक्त वो इंस्टीट्यूट काम कर रहा है, माशाल्लाह इतनी खूबसूरत बिल्डिंग बनी है कि अभी मैं आपको कभी प्रेजेंटेशन वगैरह होती थी मैं आपको दिखा दूँ, मुझे इरादा नहीं था। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन 1.8 मिलियन रुपीज़, 18 लाख रुपये महीना उसका हमें इंसर्ट करना होता है उसके अंदर। अभी भी वो गरीब लोगों का इलाका है, हमें वहां पे स्पेशलिस्ट जो लाना पड़ता है उसको कई गुना ज्यादा तनख्वाह देनी पड़ती है। काम मौला के करम से आने वाले और इतनी खामोशी से कर रहे हैं कि जिन लोगों ने इस काम को किया है उन्होंने पूरे हॉस्पिटल की एक हर्फ नहीं लगवाया, एक हर्फ कहीं नहीं लगवाया। तख्ती वख्ती तो छोड़ दें, आज तक उन्होंने ये अनाउंसमेंट नहीं करने दिया कि ये कर कौन रहा। खुलूस से काम किया। तो मैं आपसे कहना चाह रहा हूं इदारे बनाने की तरफ जाइए, इदारे बनाने की तरफ जाइए। ये जो चक्कर हम लोग करते हैं ना कि वो गरीबों को हमने थोड़े से कपड़े दे दिए, जूते दे दिए, मामला समझिए खत्म हो गया, ये इससे काम नहीं चलेगा। फंडामेंटल इसमें यह होगा कि मैंने बताया कि ये जो वैक्यूम है वो बाकी है कि वो कोई ऐसा इदारा होता जो ये सारे काम कर लेता। अब ये होगा कि आपकी पर्सनल काबिलियत कुछ काम आएगी, आपके कुछ आपकी ब्रेनस्टॉर्मिंग काम आएगी। मसलन आप अकेले ना करें, 2-3 काबिल कदर लोगों को लेकर बैठिए और उनसे कहिए थोड़ा ब्रेनस्टॉर्मिंग करते हैं। मिसाल के तौर पर एनर्जी सेक्टर के अंदर पाकिस्तान को बड़ी प्रॉब्लम्स हैं, क्या कोई सोल्यूशन है आपके पास? वो सोल्यूशन क्या हो सकता है? मिसाल के तौर पर मुझे याद है एक कंपनी थी यहाँ पे इन्फीनिया, उसकी वेबसाइट थी इन्फीनिया.com। तो उसने एक पैराबोला
रिफ्लेक्टर बनाया था जिसके अंदर सन ट्रैकर लगा हुआ था, तो जैसे ही सूरज निकलता था वो ट्रैक करके उसकी तरफ हो जाता था, और उसके अंदर बीच में उसने वो जो इंजन लगा होता है, क्या कहते हैं उसको, जो सूरज की रोशनी से बिजली प्रोड्यूस कर रहा होता है, क्या इंजन कहते हैं उसे, जनरेटर ने एक खास इंजन कहते हैं उसको, बाहर वो लगा हुआ है बीच के अंदर उसके, और उससे वो बिजली प्रोड्यूस करता रहता है, और तकरीबन 4K तक बिजली एक सेट प्रोड्यूस कर सकता है। 4K एक घर को चलाने के लिए बहुत काफी होता है। तो मिसाल के तौर पर अगर हम इस सॉल्यूशन को लेकर हम काम करें तो हम कम से कम डे लाइट के अंदर 4K बिजली पाकिस्तान के बाद इलाकों में 10 घंटे रोजाना दे सकते हैं, तो बहुत सारे ऑफिसेज इस पे चल सकेंगे इस तक, क्योंकि ऑफिसेज तो दिन दिन में काम होता है, रात में नहीं होता। लेकिन मुसीबत सारी यह है कि हम लोग चंदे दे रहे हैं, काम नहीं कर रहे। अच्छा, आप क्यों चंदा क्यों देते हैं? चंदा दे के दिल मुतमइन हो जाता है, हेडेक भी नहीं पालना पड़ता, $10 दिए मामला खत्म। अब ये कौन जाए ब्रेनस्टॉर्मिंग करे, कौन जाए इंस्टीट्यूट बनाने की हेडेक ले, वहां पे एक आदमी ने काम किया नहीं किया, एक ने फ्रॉड कर लिया उसको भी सबको संभाले, कौन इसको संभाले? तो लोग कहते हैं भाई यार चंदा दे दो मामला खत्म। लेकिन मामला खत्म नहीं हुआ। हाँ वो तो मसला, वो जाहिर है आपको जान का खतरा तो है, सही बात है। अच्छा अगर वापस नहीं आया तो नुकसान हुआ है क्या? आप मुझसे कह रहे हैं वापस नहीं आया? तो मसला यही ना कि आप देखें, आप लोगों के चेहरों का रंग कहाँ उड़ता है, आपका मतलब आप नहीं है, नहीं एक वन पर्सन नहीं है, चेहरे का रंग उड़ता है इस बात पे अगर अमेरिका छोड़ना पड़ गया तो क्या होगा, ओ माय गॉड, अगर मैं मारा गया तो क्या होगा, वाह वाह वाह, और आप अमीर उल मोमिनीन के मानने वाले हैं, वाह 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 क्या बात, जिसके उसके मानने वाले हैं जिसने दीन खुदा की खातिर सारा घर दिया था और उससे अपना ग्रीन कार्ड नहीं दिया जा रहा है, यार क्या हो रहा है? कुछ तो बिलीव्स और प्रैक्टिसेस के दरमियान एक बैलेंस कोई क्रिएट होना चाहिए, कुछ तो नारों के दरमियान और काम के दरमियान कोई एक बैलेंस क्रिएट होना चाहिए। भाई कुछ थोड़ा बहुत कुर्बानी, कोई ईसार, कोई फदाकारी, कुछ तो हो गई इधर उधर, कोई चीज खतरे में ना पड़े और इमाम जमाना आ जाए। अरे यार ये कैसे हो सकता है, कुछ तो खतरे में डालना पड़ेगा भाई। तो मैं मुझे इस तरह के, माफ कीजिएगा मैं आपके सामने बिला वजह की बातें कर रहा हूँ, चूंकि मैं यानी ऐसी बातें कर रहा हूँ जो और जगहों पर नहीं करूंगा, चूंकि एक तो एक रिकॉर्डिंग नहीं हो रही, मैं तीसरी चौथी दफा कह रहा हूँ, रिकॉर्डिंग बहुत फायदा देती है। वो तो नहीं, वो ऑफिशियल मैंने इसीलिए कहा, अनऑफिशियल हो रही होगी। तो एक तो ये, दूसरा मसला ये है कि आपने खुद एनकरेज किया, भी आपने सवाल किया ऐसे, वरना आप इधर उधर के सवाल करते रहते, मैं इधर उधर के जवाब देता रहता, तो मेरे भी अंदर जैसे कहते हैं ना गम गुस्सा भरा हुआ है कि भाई मैं अपने लोगों को देख रहा हूँ किस तरह बेचारे मर रहे हैं, किस तरह कुट रहे हैं, और सब लोग अपनी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को टाल रहे हैं। ये बात सही नहीं है, आपको रिस्पॉन्सिबिलिटीज को फुलफिल करना चाहिए। आप से मैं सोचता था जो लोग यहाँ पाकिस्तान से बाहर हैं उसको उनको पाकिस्तान के अंदर के लोगों के मुकाबले में शऊर और एफिशिएंसी में बहुत ऊपर होना चाहिए। अनफॉर्चुनेटली आई एम रियली डिसअपॉइंटेड, ऐसा हरगिज नहीं है। मैं आपको गारंटी से कह रहा हूँ कि कराची के बाज मोहल्ले शऊर के मुकाबले में यूरोप और अमेरिका से बहुत आगे है। फिर मैं आपको गारंटी से बात कह रहा हूँ, मैं रिपीटेडली दुनिया के मुख्तलिफ कोनों में जा रहा हूँ और एक एक साल के अंदर अमरीका, नॉर्थ यूरोप और साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया, इन सबको टच कर लेता हूँ एक साल के अंदर अंदर। मैं आपको रिपीटेडली कहूँगा कि जो मेरी एक्सपेक्टेशन थी पाकिस्तान से बाहर लोगों के बारे में, आई एम रियली डिसअपॉइंटेड, वो खत्म नहीं है। बहुत सारे लोग यहाँ पे हिस्ट्री में फ्रीज हुए हैं, बहुत सारे लोग अपनी पर्सनल लाइफ के अंदर इतना एंगेज हुए हुए दे डोंट नो क्या हो रहा है वहां पर, और जो लोग अपने आप को इन्वॉल्व भी कर रहे हैं वहां पर वो बहुत सरफेस पे रह के इन्वॉल्व कर रहे हैं अपने आप को, डेप्थ नहीं है काम के अंदर। तो शाज व नादिर इक्का दुक्का मुझे कोई ऐसा आदमी मिलता है कि जिसके काम के अंदर कोई डेप्थ होती है, नीड्स की रियलाइजेशन नहीं है कि भाई ये जो नीड है ये कहां से निकल रही है एक्चुअली, उनको रैशनलाइज नहीं किया गया है। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं। बहरहाल अब ये इसको मैं रिपीट ना करूँ, आप बोर हो जाएंगे इन बातों से, तो कोई और बात कर लेते हैं। दुरूद भेजे मोहम्मद वाले या अब
कब तक करेंगे, 11 बज गए। एक आध अगर कोई और बात है तो फिर करते, वरना फिर आपकी जहमत तमाम करेंगे। जी सर, जी जी, इसमें ये था कि मौला का एक फरमान आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा, मौला अमीर मोमिनीन के नाम पे दुरूद भेजे मोहम्मद वाले। मौला ने फरमाया कि अकल सिर्फ ये नहीं है कि सही और गलत को बता सको, अकल सिर्फ ये नहीं है कि सही और गलत को बता सको, अकल ये है कि दो गलत में बेहतर का इंतखाब कर सको। ये ब्लैक है और ये वाइट है, इसको आपने डिस्टिंग्विश कर लिया कि ये ब्लैक है और ये वाइट है। इमाम फरमाया ये सिर्फ अकल नहीं है, ये भी ग्रे है और ये भी ग्रे है, इनमें से कौन सा एक्सेप्टेबल है, इन दो ग्रे में से कौन सा आपके लिए एक्सेप्टेबल है, इसको डिस्टिंग्विश करो, ये अकल है। ठीक है, अब ये है कि मसलन पाकिस्तान में कौन सी ऐसी पर्सनालिटी पॉलिटिकल स्फीयर के अंदर या पार्टी है जिसके पीछे शिया अपनी पूरी रैली को लेकर चले जाए, कोई नहीं है ऐसा। लेकिन सवाल ये है कि क्या हम पॉलिटिकल स्फीयर से अपने आप को बाहर निकाल के जिंदा रह पाएंगे, फिर ये भी नहीं कर पाएंगे। अब हमें ये देखना पड़ेगा कि हम अपने किस कार्ड को किस जगह पर होशियारी से इस्तेमाल करेंगे। देखिए, गरीब आदमी के साथ एक प्रॉब्लम होती है, इसके पास रिसोर्सेज बहुत कम होती हैं, तो इसको बहुत अकलमंदी से काम करना होता है, बहुत ज्यादा अकलमंदी से। माजरत के साथ मैं इसमें मिसाल अर्ज करता चलूं, ये जो चावल की फसल उगाता है किसान, इसके पास पानी बहुत होता है, तो पानी को ये बहुत ज्यादा रैशनली इस्तेमाल नहीं करता। लेकिन जो चावल की फसल पहाड़ों पर उगाता है, वो पानी के एक एक टुकड़े को बहुत अकलमंदी से इस्तेमाल करने पे मजबूर होता है। क्यों? उसके पास खेत की तरह नहीं होता कि वो पानी खोलेगा, पूरे खेत के अंदर पानी खड़ा कर लेगा, पानी इतना है ही नहीं उसके पास, उसको तो स्टेप स्टेप में बनाना पड़ता है। तो आप देखिए, अच्छा, इसी तरह चावल की फसल में और गन्ने की फसल में बहुत फर्क होता है, चावल में और गंदम में भी बहुत फर्क होता है। तो मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर दूं, एक राइटर ने भी इसको लिखा, और उसने लिखा कि जो कौमें पहाड़ों पर चावल की फसल लगाती हैं, बहुत जबरदस्त मैनेजर्स होते हैं, क्लास के मैनेजर्स होते हैं वो। चाइनीज की बात पहाड़ियों की फसल चावल की है, आप जरा जाके उनकी मैनेजमेंट देखिएगा, वाटर मैनेजमेंट उनकी, आप हैरान रह जाएंगे कि जाहिल गंवार क्या मैनेजमेंट कर रहा है। सही है, ये गरीब आदमी का हादसा होता है, गरीब आदमी रिसोर्सफुल नहीं होता, उसके पास रिसोर्सफुल कम होते हैं, रिसोर्सेज की कमी में वो मैनेज करने की कोशिश करता है उसे। अकलमंद गरीब बहुत अच्छा मैनेजर होता है, आपके साथ भी ऐसा ही है। आपको ये देखना पड़ेगा कि ये पॉलिटिकल स्फीयर है, ये पॉलिटिकल पार्टीज हैं, मेरे पास गिने चुने कार्ड्स हैं, कितनी होशियारी से ये कार्ड इस्तेमाल करूं। अब देखिए, मिसाल के तौर पर मैं आपको एक मिसाल अर्ज करूं, वो ये कि हम 2013 के पॉलिटिकल ड्रामा विच इज कॉल्ड इलेक्शन, उसमें पार्टिसिपेशन करते हैं, और 100 सीटों के ऊपर सेपरेट इंडिपेंडेंट कैंडिडेट खड़ा करके अपनी वोट अकाउंट को एक्सपोज कर देते हैं। वी आर नाउ एक्सपोज्ड कि इनका वोट अकाउंट कितना है। नाउ ये पॉलिटिकल सुसाइड है, ये खुदकुशी थी हमारी, हमें अलहदा कैंडिडेट खड़े ही नहीं करने थे। अब क्या हुआ कि एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में हमारा वोट जो आया है वो 500 है, एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में 350, एक में 800, एक में 1200, सारा मिलाकर पूरे पाकिस्तान में सारा मिलाकर 200,000 के करीब। हमारी पॉलिटिकल वेटेज कितना है फिर? अगर एक्सपोज ना हो तो शिया का पॉलिटिकल वेट पाकिस्तान का 15% है, तो जितना भी एलिजिबल वोट अकाउंट था उसका 15% हमारी स्ट्रेंथ थी। लेकिन इस हरकत के नतीजे में हमारी पॉलिटिकल वेटेज 200,000 वोट है ना, 200,000 वोट के ऊपर कौन सी पॉलिटिकल पार्टी हमारे साथ बार्गेन करेगी? तो आपके पास कार्ड बहुत कम कार्ड थे, और आपने कार्ड को गलत जगह के ऊपर फेंक कर अपने आप को एक्सपोज कर दिया है।
ठीक है, ये एक मुश्किल है। हमें एक और इससे भी बड़ी मुश्किल अर्ज करूं आपके सामने, जो इस दौर की मुश्किल है, सॉरी मैं इसको थोड़ा सा और डेप्थ में ले जाने की कोशिश कर रहा हूं। आपने या मैंने कार्ड नहीं खेले हों शायद, लेकिन ये कि हमें पता है कार्ड्स में क्या होता है। आपको कार्ड में पत्ते छुपाने पड़ते हैं, कार्ड्स छुपाने पड़ते हैं आपको सामने वाले से। अगर सामने वाला आपके कार्ड देख लेता है तो फिर गेम नहीं खेला जा सकता, दिस कॉल्ड फ्रॉड। ये बिल्कुल चीट किया उसने आपको, मतलब उसने पीछे शीशा लगाया हुआ है, वहां सामने बैठा हुआ है और आपके कार्ड देख रहा है, जिस फ्रॉड, वो चीट कर रहा है आपको। तो आपको अपने कार्ड छुपाने पड़ते हैं। लेकिन आपने, मैंने शायद चेस भी ना खेला हो, क्या चेस में छुपाना होता है क्या? अगर आप चेस में अपने मोहरों को छुपाएंगे तो आप चीट कर रहे हैं, आप चेस में छुपा नहीं सकते। चेस बोर्ड सामने रखना होता है, आपने जितने भी मोहरे हिलाने होते हैं सबको सब कुछ पता होता है। मैं आपसे एक सवाल करूंगा, करंट सिनेरियो में पॉलिटिकल गेम कार्ड है या चेस है? मैं कह रहा हूं मेरी ओपिनियन में चेस है। क्यों? आप कुछ छुपा ही नहीं सकते, सबको सब कुछ पता है। अब क्या है, अब आपके पास एक चेस बोर्ड है जिसमें आपकी वीकनेसेस, आपकी स्ट्रेंथ, आपके थ्रेट्स, आपकी अपॉर्चुनिटी, सारा का सारा सबको सब कुछ पता है। अब जीत के दिखाओ। चेस बोर्ड में वो जीतेगा जिसकी प्लानिंग अच्छी होगी, जो फोर्सी करने की ताकत रखेगा। आपको याद होगा आपके पास एक चेस चैंपियन था गैरी कास्परोफ नाम करके, 44 मूव्स को पहले से प्रिडिक्ट करके चलने वाला। आप 44 मूव्स की चेस में पॉसिबिलिटीज को अगर गिनेंगे, इट गोज इनटू मिलियंस। और गैरी कास्परोफ का कारनामा यह था कि वो 24 चेस बोर्ड को एक टाइम में लगाकर 22 को शिकस्त दे दी थी उसने। 24 चेस बोर्ड लगाए उसने 24 ओपोनेंट्स के साथ, 22 को हराकर एक के साथ ड्रॉ और एक के साथ हार के बाहर आ गया था। दैट इज पीक ऑफ ह्यूमन इंटेलिजेंस, फोर्सी करने की ताकत। अगर आपके पास चेस बोर्ड है और आप फोर्सी कर सकते हैं और आप सामने वाले के कामों को भी फोर्सी कर सकते हैं, एंड यू आर इंटेलिजेंट एनफ, अब आप जीत सकते हैं। ये पॉलिटिकल गेम चेस बोर्ड है, आप ना समझें कि ये कार्ड है। अब मुझे बताएं क्या है आपके पास। और ये वो काम है जो ईरानी इनके साथ कर रहे हैं। ईरानी इनके साथ कार्ड नहीं खेल रहे हैं, वो चेस बोर्ड पे खेल रहे हैं। वो कह रहे हैं ठीक है, हमें सब कुछ पता है तुम्हारे पास क्या है, तुम्हें सब कुछ पता है हमारे पास क्या है, अब जीत के दिखाओ। आप ये समझ रहे हैं हिजबुल्ला को नहीं पता इसराइल के पास क्या है, और इसराइल को नहीं पता हिजबुल्ला के पास क्या है, दोनों को सब कुछ पता है किसके पास क्या है, फिर कैसे हिजबुल्ला जीत रही है? दिस इज चेस बोर्ड। अब आपके पास अगर स्ट्रेटेजिक स्ट्रेंथ है तो आप जीत जाएंगे, लेकिन अगर आप फोर्सी करने की ताकत नहीं है आपके पास, आपके पास स्ट्रेटेजिक स्ट्रेंथ नहीं है, नाउज़ुबिल्लाह हारते रहेंगे फिर आप। और ये वो हो रहा है जो हमारे साथ हो रहा है, हम फोर्सी करने की ताकत नहीं है। तो अजान मोहतरम गेम चेंज हो गया है। मैं इन तमाम बातों को आपकी खिदमत में अर्ज करके कहना चाह रहा हूं, भराए मेहरबानी अपनी सिंप्लिसिटी से बाहर आ जाइए। यहां बहुत कॉम्प्लिकेटेड गेम हो रहा है, इस कॉम्प्लिकेटेड गेम को उसकी बकौल हमारे भाई की कॉम्प्लेक्सिटी के लेवल पे ले जाकर सॉल्व करने की कोशिश करें, इस तरह सॉल्व नहीं होगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, टाइम काफी ज्यादा हो गया, मजीद आपका वक्त ना लूं। और मौलाना साहब आपने पहला सवाल इतना लंबा फेंका कि वो चलिए दुआ भी करवा देते हैं, हमें तो कोई मसला ही नहीं है, हम दुआ भी करवा देते हैं। اللهم صل على محمد و آل محمد اللهم صل على محمد و آل محمد شیخ صاحب بھی تشریف فرمائیں، سید بھی تشریف فرمائیں، تو دعا تو خیر وہاں سے ہو جانی چاہیے تھی لیکن بہرحال اگر کہہ رہے ہیں تو میں کر دیتا ہوں۔ اللهم صل على محمد و آل محمد اللهم انا نسألك بحق فاطمة و ابيها و بعلها و بنيها السر المستودع فيها، پروردگار تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا اس قلیل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ اے پاک پروردگار بحق محمد و آل محمد ان کی نورانیت سے ہمارے دلوں کو منور فرما، خدا دنیا اور آخرت میں ان کی ہمراہی نصیب فرما، ان کے راستے پر چلنے کی سعادت نصیب فرما، ان کے چاہنے والے دنیا میں جہاں کہیں بھی ہیں ان کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما، یمن کے مومنین کو سربلندی فتح و نصرت نصیب فرما،
लश्कर कुफ्र और निफाक को जिल्लत और खारी नसीब फरमा। ए खुदाया हमारे इंतशार को इत्तेहाद में तब्दील फरमा, हमारी कमजोरियों को हमारी ताकतों में तब्दील फरमा। ए खुदाया तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का, हुज्जत खुदा के नाम के सदक़े में हमारे बीमारों को शिफाए आजुल कामिल नसीब फरमा, हमारे मरहूमीन की मगफरत फरमा, हमारे बेगुनाह जो जेलों के अंदर हैं बिलखस शेख नमर को आज़ादी और रिहाई नसीब फरमा। ए खुदाया तमाम दुआएं तेरी हुज्जत के लिए, खुदाया तुझे हुज्जत खुदा का वास्ता उनके ज़ुहूर मुबारक में ताजील फरमा, हमें हमारी औलादों को उनके जानिसारों में करार फरमा, हमारी ज़िंदगियों का इख्तिताम उनकी नुसरत की राह में शहादत करार फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम बिजाह मुहम्मदिन व आलिहि अत्ताहिरीन।